अपने बुक से पढ़ाता हूँ, आप लोग बस सुनिए और फिर सुन के देखिए कैसा लग रहा है। क्या है कि गैनेट व्हेन पेशेंट कम्स टू अस, सो सम पेशेंट मे हैव सिम्टम्स लाइक एमेनोरिया। तो डेफिनेशन ऑफ दैट एमेनोरिया इज दिस इज सिम्टम ऑफ एब्सेंस ऑफ मेंस्ट्रुएशन व्हेन देयर इज नो मेंसेस, दैट सिम्टम इज नोन एज एमेनोरिया। कॉजेस मे बी ऑफ टू थ्री टाइप्स। फर्स्ट कॉज इज फिजियोलॉजिकल कॉज, द टाइप ऑफ एमेनोरिया ऑकर्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। This is physiological amenorrhea. During pregnancy, lady is pregnant, so menses stops. And sometime during lactation, when she is breastfeeding, menses are absent. Before puberty and after menopause. Before puberty, there is no hormonal changes in body, so no menstrual cycle, so no menstrual period. And after menopause, all the uterus and organs are stained. So menstruation. Pregnancy is far the commonest cause of amenorrhea. Pregnancy is by far the commonest cause of amenorrhea, commonly secondary and rarely primary. Then second one is pathological causes of amenorrhea. Amenorrhea is absence of menstruation. So pathological causes are, the basic causes of amenorrhea are the following: disorders of menstrual outflow tract or uterus, means there may be outflow tract, cervix and all that endometrium, there may be disorders in the uterus or outflow tract. And second one is disorders of ovaries, there may be polycystic ovarian disease or fibroid or ovarian cyst or other problems. So disorders of ovary is the cause of absence of menstruation. Third one is disorders of anterior pituitary gland. So I will teach you what is the pituitary, hypothalamic pituitary ovarian axis. I will explain in next lecture. So disorder of anterior pituitary gland, and this may be the cause of absence of menstruation. Fourth one is disorders of central nervous system, means hypothalamic ovarian axis. There may be central nervous system defect. Fifth one is environmental stress. Sixth one is all other causes working through above. Environmental stress may be in hilly areas. Due to cold and humidity, there may be absence of menstruation. And all other causes working through above. Pathological amenorrhea can be either primary or secondary. Two types of amenorrhea, pathological type of. So, pathological means disease related. So first one is primary and second one is secondary. Primary amenorrhea. Primary, the menarche does not appear even when the girl is over 18 years. After 18 years, she is not getting normal menses. So this is primary cause of amenorrhea. Second one is primary amenorrhea can develop due to any of the following causes affecting the menstrual function. So these are the causes. Congenital obstructive lesions at lower genital tract, means congenital abnormalities. It may be small uterus, absence of fallopian tube, absence of ovaries and other causes, or elongated cervical area. Cryptomenorrhea, this may be due to imperforate hymen. Hymen is imperforate, means very much rigid, and or transverse septum above hymen, means one transverse septum is present, that is not necessary, that is present above hymen, that hymen is what a ligamental part is present in vaginal orifice. The girl with such lesions shows normal endocrine system, although a girl with cryptomenorrhea is brought to a clinician as a case of primary amenorrhea, the condition is not actual primary amenorrhea. Means girls is brought to clinician or gynecologist that she is not getting menses, but some pathological causes are present in her. Second one is congenital agenesis of uterovaginal canal or uterus. That is Roxanke-Kuster-Hauser symptom. The vagina is absent in that. No vagina is present. This is the hormonal and genetical problem. Uterus is absent. Ovaries and tubes are normal, but vagina is absent and uterus is absent. External genitals and secondary sex characters are female. Means she has pubic hairs, breast development and axillary hairs and feminine character, but
vagina, no uterus. The karyotype is 46XX. In that, the if you see the chromosome level, that is 46XX. In 1/3 cases, kidneys are abnormal, then IVP is necessary. Endocrine system is normal, but no vagina, no uterus. This is isolated development of defect or rarely genetical inherited. That may be developmental defect. During embryology, you can read in embryology book that there may be developmental defect or genetical inherited problem. Second one is uterine agenesis, rudimentary or absence of uterus, but vagina patent, means no uterus is present, but vagina is present, and that vagina is patent, means no opening in that. Endocrine system is normal. Third one is faulty gonadal development. This is the commonest cause of amenorrhea. Means no gonads are developed in that. Next one is sex chromosomal anomaly, Turner syndrome. Turner syndrome is ovarian agenesis. It is a syndrome of primary ovarian aplasia. Sexual infertility, short stature, somatic anomalies like wrapping of neck. Means these are all the chromosomal defect. Turner syndrome you can read in the book. And the ovarian aplasia develop as a result of sex chromosomal deletion in the ovum or sperm. In this, the karyotype is 45XO, means 45 chromosomes in which there is single X chromosome. Then after that, another gonadal abnormality, polycystic ovarian disease is the main cause. Young girl in adolescence can develop polycystic ovarian disease with primary amenorrhea. And this may lead to obesity and hirsutism. Hirsutism means all over her face, hairs are present, means beard and mustache are present. And no menses are present. The condition is further elaborated under secondary amenorrhea. This is secondary amenorrhea. First one was primary amenorrhea, means genetical defect. Then abnormal development, chromosomal defect are primary amenorrhea, and other disease associated diseases, these are secondary amenorrhea. Hypogonadism with obesity means all the hormones are secretion, all hormonal secretions are impaired, so obesity is present. They may manifest primary amenorrhea in adolescents. Fourth one is congenital androgenital syndrome, means due to congenital adrenal hyperplasia shows precocious virilism, short stature amenorrhea in phenotype female with ovary, female internal genitalia but virilized external genitalia, means then after that pancreas, juvenile diabetes mellitus can rarely be the cause of amenorrhea. When there is juvenile diabetes mellitus, means diabetes is present, another type of one diabetes is present, then it may cause of amenorrhea, means menses are not coming. Sixth one is hypothyroidism. When patient is suffering from hypothyroidism means low secretion of thyroid hormones, it may be rarely be the cause of primary amenorrhea. Seventh one is pituitary cause. Pituitary dwarfism caused by hypophyseal growth hormone deficiency result in dwarfism, genital hypoplasia and primary amenorrhea. Means pituitary gland secretions are hampered in that patient. So it may be pituitary tumors in puberty can cause hypogonadotropic hypogonadism, where girl grows into adulthood without development of breast, ovaries and genitalia. Eighth one is hypothalamic causes. Hypothalamic GnRH deficiency is encountered in delayed puberty, primary amenorrhea, sexual infantilism and anosmia. Next one is psychogenic. Anorexia nervosa means due to depression. It may develop anorexia nervosa, means depression can develop in adolescent and young girl resulting from psychosomatic trauma and is manifested by afraid of gaining weight, marked anorexia, weight loss and amenorrhea. Means due to stress or depression, deep shock or deep depression, it may lead to
secretion of GnRH. Ninth one is neurogenic, means injuries in at the base of skull, meningitis, epilepsy can cause primary amenorrhea. This is CNS abnormality. Tenth one is systemic diseases like endometrial tuberculosis. Means tuberculosis is present in endometrial area. Pulmonary tuberculosis and severe anemia are important causes in the developing countries. 11th one is nutrition. Loss of weight below 40 kg and gain in weight above 70 kg. Means low weight is the cause. And 12th one is drugs. Anabolic steroids, androgens, phenothiazine, drug addiction may cause primary amenorrhea. ठीक है, अभी मैंने इतना पढ़ा दिया, अब मैं आयुर्वेद वाला पार्ट पढ़ाता हूँ आप लोगों को। मैं ना इंग्लिश में भी पढ़ाऊंगा, मॉडर्न पार्ट भी पढ़ाऊंगा, आप लोग ना प्राइमरी एमेनोरिया भी पढ़ लीजिएगा, अपने जो भी आप लोगों के पास बुक है तो अपने बुक से भी पढ़िए। एमेनोरिया मैंने जो पढ़ाया, आप लोगों को क्या समझ रहा है, क्या डाउट है मुझे पूछेगा। तो मैं मॉडर्न पार्ट भी इंग्लिश में पढ़ाऊंगा और कुछ मैं आयुर्वेद पार्ट भी बताऊंगा। अभी क्या है कि हम लोग आर्तव दृष्टि देख रहे थे, तो जो शिप्रा का बुक है इसमें पेज नंबर 6 निकालिए और अपना पीडीएफ में थर्ड वाला है, पीडीएफ वाला थर्ड और बुक का पेज नंबर 6, इसमें वातज आर्तव दृष्टि बताया है। तीन वातवर्ण वेदनम वातेन, मतलब जिसमें पेन होता है, वायु के कलर की तरफ वेदना होती है और उसमें जो मेंसेस का ब्लड आता है वो कैसा होता है, तो तनु होता है, बहुत ज्यादा ड्राइनेस वाला आता है। जैसे मतलब आप लोगों ने ये देखा होगा कि पैराशूट का ऑयल जो था पहले के जमाने में आता था, पैराशूट ऑयल, कोकोनट ऑयल, तो उसमें ना स्निग्धपना बहुत ज्यादा था। आप लोग सरसों का तेल क्या करिए, अपने अपने फिंगर्स में लीजिए और दोनों फिंगर्स ऐसे चिपका चिपका के देखिए, तो बहुत ज्यादा स्निग्धपना रहता है। आजकल जो पैराशूट आ रहा है ऑयल, वो डबल रिफाइंड आता है, तो उसमें चिकनाहट नहीं है, मतलब उसको आप करेंगे तो पानी जैसा लगता है। तो इसी तरह से जो मेंसेस का आता है उसमें ड्राइनेस बहुत ज्यादा रहती है, स्नेहांश कम रहता है। फिर फेनिल होता है, मतलब फोर्थ रहते हैं उसमें, झाग रहती है। फिर अरुण वर्ण का आता है, अल्प मात्रा में आता है, पिच्छिल होता है और बहुत पेनफुल आता है और बहुत ज्यादा। अभी डिसमेनोरिया में कल पढ़ाऊंगा आप लोगों को, तो डिसमेनोरिया में भी ऐसे ही होता है कि बहुत पेनफुल मेंसेस आते हैं, तो ये वातज आर्तव दृष्टि में होता है। फिर आचार्य हारित के अनुसार वेदना के साथ काले रंग का या पक्व जम्बू फल के वर्ण का रजस्राव, मतलब जिस तरह से जामुन का पका हुआ फल रहता है उस तरह के कलर का रजस्राव जब होता है तब उसको बोलते हैं वातज आर्तव दृष्टि। सेकंड है पित्तज आर्तव दृष्टि, मतलब इसमें क्या होता है कि पित्त का डोमिनेंस रहता है। अगर कोई स्त्री जो है, लड़की है, वो बहुत ज्यादा अम्ल रसात्मक, कटु रसात्मक, लवण, क्षार, जो भी पित्त वर्धक आहार विहार है उसका सेवन कर रही है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि पित्त पित्त वर्ण वेदनम पित्तेन, मतलब पित्त जैसा उसमें पेन होगा, तो बर्निंग होगा। फिर उसमें क्या होगा कि पित्त आर्तव दृष्टि में क्या होगा कि जो मेंसेस आएगा ना, वो जैसे मुंह में छाले पड़ जाते हैं, उसी तरह से वजाइना एरिया में, सर्विक्स एरिया में छाले छाले पड़ जाते हैं, अल्सरेशन हो जाता है मुंह के छाले की तरह। और किंचित पित्तम पिच्चिलम अनिलम वा दहदीव प्रवर्तेन प्रवर्तते पित्तेन, इसका मतलब पित्त के वर्ण एवं वेदनाओं से युक्त आर्तव स्राव, मतलब जिस तरह से पित्त होता है बाइल, येल्लो कलर का होता है, उस तरह का येल्लोइश और बहुत ज्यादा बर्निंग युक्त जो आर्तव स्राव होता है वो पित्तज आर्तव दृष्टि होती है। फिर सेकंड वन है कुछ पीले या नीले वर्ण का पिच्छिलता रही आर्तव, मतलब पीले रंग का आएगा, नीले रंग का आएगा और उसमें पिच्छिलता नहीं रहेगी, वो एकदम ही कैसा तो अजीब तरह का आएगा। फिर है आर्तव के प्रवर्तन, निकलने के समय अग्नि के जलने सदृश वेदना की अनुभूति, मतलब मैंने बताया ना कि बहुत ज्यादा बर्निंग होता है, तो पेशेंट ऐसे बोलती है जैसे मिर्ची का पानी, आप लोग ना रेड चिली पाउडर जो होता है उसको पानी को ऐसे मिक्स करिए और पीजिए, तो जो टेस्ट होता है उस तरह का वहां पे वजाइना में बर्निंग होता है, वो जलन होती है, तो पित्तज आर्तव दृष्टि होती है। फिर आचार्य हरित के अनुसार जपा कुसुम या कुसुम नाम का जो फ्लावर होता है, ये रक्त के कलर वाला या दाह युक्त होता है, शोष होता है, मतलब उसमें बहुत ज्यादा ये ड्राइनेस होती है और मूत्र क्रिच, मतलब यूरिन जो होता है वो बहुत ही थोड़ा थोड़ा ड्रिप बाई ड्रिप यूरिन होता है, और उसमें रजस्राव जो होता है ना वह भी बहुत ज्यादा बहुत तकलीफ से होता है, यूरिन भी नहीं होता है, और इसमें ज्यादातर यूटीआई जो रहता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, उसके सारे सिम्टम मैच होते हैं। फिर थर्ड वन है कफज आर्तव दृष्टि, कफज आर्तव दृष्टि में क्या होता है कि कफ कर आहार विहार का सेवन किया जाता है, इस
जिसकी वजह से श्लेष्मा वर्ण वेद्रम श्लेष्मणा, मतलब श्लेष्मा का जो बलगम का जो कलर होता है उस तरह का ये चिपका चिपका स्प्यान कफ की तरह ये निकलता है। फिर मज्जोपसृष्टम प्रभुतम विबद्धम तामसी च किंचित मज्जति श्लेष्मणा, मतलब कफ के वर्ण और वेदनाओं से युक्त तो जो आर्तव होता है वो कफ के जैसा होता है। फिर विस्त्र गंधी होता है, मतलब कुछ अलग ही स्मेल का होता है। फिर मज्जा मिश्रित होता है, मतलब उसमें मज्जा बहुत ज्यादा रहता है। फिर अत्यधिक गाढ़ा होता है और जल में डालने पर कुछ डूबने वाला आर्तव का स्राव होता है, मतलब वो पानी में डूब जाता है, इस तरह का होता है। फिर आचार्य हरित के अनुसार गाढ़ा होगा, पिचल आर्तव होगा, जड़ता और मूत्र रोध उत्पन्न करने वाला होगा, आलस्य तंद्रा और निद्रा से युक्त होगा। मतलब कफ का डोमिनेंस है तो बहुत ज्यादा ऐसे लेजीनेस आएगा, बहुत ज्यादा ना ऐसे झपकी आएगी, नींद जैसे आएगा, थकावट आएगी और यूरिन भी अच्छे से नहीं होगा और हैवीनेस आएगा और बहुत ज्यादा चिप चिपा व्हाइट डिस्चार्ज टाइप कुछ तो आएगा और गाढ़ा गाढ़ा आएगा और बहुत ज्यादा नींद आएगी। फिर फोर्थ वन है कुणप गंधी आर्तव दृष्टि। कुणप गंधी मतलब है कुणप गंध्यन गंध्य अल्पम चक रखते हैं, मतलब इसमें क्या होता है कि जिस तरह से डेड बॉडी आप लोगों ने डिसेक्शन किया होगा तो वहां पे डेड बॉडी का जो गंदा स्मेल आता है या जैसे चूहा मरा हुआ होता है तो उसकी तरह का स्मेल वाला ये आर्तव आता है, अधिक मात्रा में आर्तव आता है। फिर रक्त के वर्ण का आर्तव आता है, पित्त के वेदनाओं से युक्त होता है, ऐसा आर्तव आता है। फिर फिफ्थ वन ग्रंथिभूत आर्तव दृष्टि। ग्रंथिभूत आर्तव दृष्टि में क्या होगा कि गांठ गांठ ऐसे क्लॉट्स आते हैं, वात और कफ के दोषों से लक्षण से युक्त होता है और इसमें गांठ गांठ आते हैं बहुत ज्यादा। सिक्स्थ वन है पुत्ति पुय निभम च पुय निभम आर्तव दृष्टि, मतलब इसमें पित्त और कफ के दोषों के लक्षण से युक्त होता है। अष्टांग हृदय कारण रक्त एवं पित्त के कारण उत्पन्न हुआ पुत्ति पुय, मतलब इसमें क्या होता है पस फॉर्मेशन होता है, मतलब ऐसा जो मेंसेज आएगा ना तो आप लोगों ने कहीं फोड़ा में ऐसे देखा पस आता है, थोड़ा सेमी सॉलिड भी होता है, लिक्विड भी होता है, उस तरह का पुत्ति पुय आर्तव दृष्टि होती है और इसमें पेन बहुत होता है और इसमें बर्निंग भी बहुत ज्यादा होता है। फिर उसके बाद में क्षीण आर्तव दृष्टि, इसमें क्या होता है कि बहुत कम मात्रा में आर्तव आता है बहुत ज्यादा, तो यह पित्त एवं वायु के लक्षण से युक्त होता है। फिर आठवां नंबर है कि सन्निपात के कारण तीनों दोषों के प्रकोप के कारण इसमें मूत्र का भी स्मेल आएगा, पुरुष का भी गंदी आएगा स्मेल आएगा या डायरेक्ट यूरिन ही आ रहा है, या वो क्या हो रहा है यूरिन जो है वो ना थोड़ा सा ऑस्मोसिस होके और अंदर ही अंदर ऐसे लीक होके आ जाता है आर्तव के साथ, ऐसा होता है। उपद्रव जो होता है अबीजम भवती, मतलब स्त्री बीज की उत्पत्ति नहीं होती, मतलब ओवा का फॉर्मेशन नहीं होता अगर मेंसेस का कुछ प्रॉब्लम रहा तो। फिर इनफर्टिलिटी मतलब प्रजा की उत्पत्ति नहीं होती, ऐसा ऐसा इसका कॉम्प्लिकेशन हो जाता है। अब इसमें ऐसा बताया है कि साध्या साध्यता, पेज नंबर 8 देखिए शिप्रा का बुक का, तो इसमें बताया है कि सुश्रुत संहिता के हिसाब से साध्य जो है वो वातज पित्तज के ऊपर साध्य है, असाध्य कौन से है तो कुड़प गंधी, मतलब जो डेड बॉडी की तरह स्मेल वाला आ रहे हैं, कुड़प गंधी डेड बॉडी का स्मेल वाला इसलिए आ रहे हैं कि वहां पे कुछ सेल्स हैं वो डेड हो गए और उनका स्मेल आ रहा होता है। फिर क्षीण आर्तव दृष्टि, ग्रंथिभूत मतलब जो क्लॉट्स क्लॉट्स जैसे आ रहे हैं। फिर पुति पुति और पुरुष मूत्र पुरुष गंधी, ऐसा अष्टांग संग्रहकार ने बोलते हैं कि वातज पित्तज के ऊपर क्षीण वाला है वह साध्य है और असाध्य मतलब उसका ट्रीटमेंट नहीं हो सकता, तो कुणप गंधी ग्रंथिभूत पुति पुए पुए निभ और मूत्र पुरुष गंधी। और फिर दलहन जो है सुश्रुत के कमेंटेटर नहीं अष्टांग हृदय वाले जो हैं वो बोलते हैं कि कृच्छ साध्य है, तो वातज पित्तज कपज कुणप गंधी क्षीण ग्रंथिभूत और पुए निभ यह जो है ये कृच्छ साध्य है, मतलब उनका ट्रीटमेंट जो होता है वो कठिनाई से हो सकता है और ये प्रैक्टिकल है, मतलब अष्टांग हृदयकार ने जो बताया है वो प्रैक्टिकल है। पेशेंट जो है वो खाना पीना भी कंट्रोल नहीं करते हैं तो उनको ना ट्रीटमेंट देना बहुत मुश्किल होता है। फिर उसके बाद में डलहन जी हैं उन्होंने बोला है कि शुक्र आर्तव दोष स्वभाव के कारण याप्य नहीं होते, मतलब अगर यह जो है इसमें दुष्टि होती है आर्तव दोष हो गए तो ये ना याप्य नहीं होते, मतलब ये ठीक हो जाते हैं, ऐसा उन्होंने बताया। चिकित्सा सिद्धांत जो है ये बता रहे हैं कि स्निग्धम वातम विरिक्तम च निरुह अनुवातिनिम योजत योजत शुक्र दोषार्थम समक बस्तिना, और दूसरा बताया उन्होंने सुश्रुत संहिता में विधिनम उत्तर बस्ते बस्यंतम कुर्याद आर्तव शुद्धये स्त्रीणाम स्नेहादि युक्तानाम चतुस्रश आर्तवार्तिषु कुर्याद कल्याण पिच्छुश्चापि पथ्यांश चामनानि च, मतलब है कि दोषों के अनुसार उसमें स्नेहन करना है, स्वेदन करना है, पंचकर्म करना है और बार बार उत्तर बस्ती देना है। उत्तर बस्ती मतलब थ्रू वजाइना, हम लोग ना सिम कुलम से रिट्रैक्ट करके और कुछ मेडिसिन इंसर्ट करते हैं वहां पे यूट्रस में,
दूसरा है योनि व्यापक वर्णित कल्क बीज और पत्ते भोजन का प्रयोग, मतलब उसमें जो कल्क बताया योनि व्यापक चिकित्सा आगे मैं पढ़ाने वाला हूँ चरक चिकित्सा का, उसमें कल्क देना है, पिचू देना है, पत्ते भोजन का प्रयोग करना है। तीसरा है रसायन बाजीकरण, मूत्र दोष प्रतिशत वर्ण की होगा दोषानुसार वर्णन करना है, मतलब रसायन देना है, बाजीकरण मतलब शुक्र बढ़ाने वाली दवाइयां देनी है, जैसे शुक्र बढ़ाने वाली बाजीकरण दवाइयां कहती हैं, तो ये हो गया मुसली हो गया, शतावरी हो गया, विदारी हो गया, कपी कच्छू का बीज हो गया, कपी कच्छू कवच बीज हो गया, विशिलाजित हो गया, ये सब बाजीकरण दवाएं, ये उधर देंगे तो ये आर्तव दृष्टि ठीक हो जाता है। फिर मूत्र दोष प्रतिषेध में, मूत्र दोष प्रतिषेध सुषु संहिता में उत्तर तंत्र में जो चैप्टर है वह जब देंगे तो वहां पे अपान वायु ठीक हो जाएगा, अपान वायु ठीक होगा तो आर्तव भी ठीक हो जाएगा। फिर गुह्य प्रतिषेध अध्याय जो ये सुषु संहिता में है, गुह्य प्रतिरोग मतलब जो गुप्त रोग में जो गुप्त रोग की चिकित्सा का एक चैप्टर है उसमें योनि रोग का जो चिकित्सा बताया उसको दोषों के हिसाब से, अगर वातज रहेगा तो वातज चिकित्सा, पित्तज होगा तो पित्तज, कफ होगा तो कफ की चिकित्सा करना है। फिफ्थ है कि पुष्पाध्याय युषाध्याय में वर्णित औषधियों का प्रयोग, युषाध्याय और पुष्पाध्याय जो है वो काश्यप संहिता में बताया तो उसमें बहुत सारे फ्लावर्स का यूज किया है, और युषाध्याय है उसमें दाल अलग अलग दाल का जो सूप रहता है उसको युषाध्याय बोलते हैं, तो उसमें बहुत सारे मेडिसिन है उसका यूज करना है। सिक्स्थ वन है जीवनीय गण की, तो जीवनीय गण जो है ना वह जीवनीय गण जीवक ऋषभ मेधा महामेधा काकुली शीर काकुली मुदगपर्णी माशपर्णी जीवंती यष्टि मधु, इसमें जो मेडिसिन है उसका सिद्ध शीर का प्रयोग करना है, मतलब एक बार पाउडर लेना है और एक ग्लास पानी लेना है, एक ग्लास दूध लेना है, इसको बॉयल करना है और बॉयल करते करते केवल दूध बच जाएगा, वो सिद्ध शीर का यूज करना है। आचार्य काश्यप के अनुसार विरेचन चिकित्सा हितकारी होता है, अगर हमने विरेचन दिया तो रक्त और पित्त का आश्रय से संबंध होता है, तो पित्त निकल जाएगा सारा, पित्त निकल जाएगा तो रक्त साफ हो जाएगा। सामान्य चिकित्सा जो है बाह्य प्रयोगगत औषधियां जो है जीवन के आदि अनुवासन बस्ती मुस्तादी यापन बस्ती, अब ये सारी बस्तियां जो है वो इसमें बताए सिद्धि स्थान में बताए, सहचरादी यापना बस्ती, सहचरादी यापना बस्ती यापना सिद्धि में बताया है, तो वो यापना बस्ती देने से मेंसेस का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, और ये जो बुक में लिखा है ये प्रैक्टिकली हमारे प्रैक्टिस में भी हम लोग करते हैं तो फायदा होता है। फिर आभ्यंतर प्रयोगार्थ औषधियां, तो अगर आर्तव दृष्टि है तो पुष्यानुक चूर्ण मार्केट में आता है, पुष्यानुक चूर्ण एक एक चम्मच तंडुलोदक के साथ देना है, तंडुलोदक का मतलब है कि चावल 50 ग्राम चावल लेना है, 1 लीटर पानी में डाल के भिगो देना है और फिर वो चावल फूल जाएगा और वो पानी में मिश्री या चीनी डाल के पीना है, पुष्यानुक चूर्ण एक एक चम्मच खाके, इससे बहुत ज्यादा फायदा होता है। फिर है शतपुष्पाकल, शतपुष्पाकल मार्केट में मिलता है उससे भी बहुत फायदा होता है। और क्या क्या दवाइयां दे सकते हैं, तो शतावरी कल्प दे सकते हैं, शतावरी घृत दे सकते हैं, योगराज गुगुल दे सकते हैं, पुग पाक मतलब सुपारी पाक जो होता है सुपारी से बना हुआ, जैसे शतावरी कल्प होता है तो शतावरी कल्प में चीनी की चाशनी लेते हैं और उसमें शतावरी का चूर्ण डाल देते हैं भून के, और वो फिर ऐसे भूनते रहते हैं तो पूरा पानी निकल जाता है चाशनी का और वो पाउडर ग्रैनुअल्स फॉर्म में होता है, उसी तरह से सुपारी पाक बनाते हैं तो सुपारी का वो ग्रैनुअल्स रहते हैं उससे बहुत फायदा होता है। फिर शतपुष्पा तेल, बृहद शतावरी घृत, चंद्र प्रभा वटी, यह सब दे सकते हैं। फिर दोषानुसार विशिष्ट चिकित्सा आर्तव दृष्टि में क्या देना है, तो वातज रहेगा तो वायु के अपोजिट क्या देना है, तो स्निग्ध उष्ण अम्ल लवण, वायु में क्या रहता है, तत्व रुक्ष लघु शीता कर सूक्ष्म शलो नीला, स्निग्धता मतलब रुक्ष के अपोजिट है, शीत के अपोजिट उष्ण है, मतलब ये अपोजिट वाले देंगे तो वो फायदा होगा। पित्तज में मधुर शीत कषाय रसात्मक और कफ में कटु रुक्ष कषाय। अब इसमें दवाइयां क्या आती है, तो भारंगी मधु मद्र दारू सिद्ध कृत का काश्मदी आदि घी आता है, एक काश्मदी और शुद्र साहस सिद्ध शीरपान मेडिसिन मिलती है। दूसरा पित्तज में काकुल्य आदि द्वय विदारी मूल क्वात उत्पल और पद्म क्वात श्वेत चंदन क्वात एवं मधु दव दात की पुष्प कल्क अंकृत। और क्या दे सकते हैं, मधु मधुर मृतिका कल, मृतिका मतलब मनु का किशमिश जो रहते हैं उसके कल को घृत में वे पित्त शामक रहते हैं। कपज में श्री वृक्ष पत्र क्वात एवं मधु कुटज कटुका और अश्वगंधा क्वात, ये जितनी भी दवाएं है ना कटु रुक्ष और कषाय रहती है इसलिए वो दवाएं देनी है। और क्या दे सकते हैं, तो योनि का प्रक्षालन करना है, तो योनि को धोना है, वजाइना को रोज क्लीन करना है, तो वातज अगर आर्तव दृष्टि है तो सरल और मुद्ग को पढ़ने का कषाय देना है, पित्तज रहेगा तो गैरिक और अरिष्ट का क्वात देना है, कपज रहेगा तो बस एवं मेष के मूत्र जो बकरी का मूत्र रहता है उससे और लोध लुक का कषाय से धोना है। फिर उसके बाद में योनि में धारण करने के लिए पिचू रखना है, मैं आप लोगों को पिचू कैसे बनाना है वो मैं बताऊंगा। क्या लेते हैं, कॉटन लेते हैं, गोश पीस लेते हैं और कॉटन को वहां डाल के बांध देते हैं,
और एक टिप ना बाहर रहता है वॉइस पीस का, और वो ना डिप करते हैं जो भी गांठ में बनाए कॉटन डाल के, और वो कॉटन को डिप करते हैं और योनिभग में वजाइना के अंदर सर्विक्स तक डाल देते हैं। तो वायु में अगर बात कर बात आर्थव दृष्टि है तो प्रियंग और तिल कल को मिक्स करके और वो डालना है, और पित्त रहेगा तो चंदन और पयस्या कल, पयस्या मतलब विदारी से बनाया हुआ, और इस कपज रहेगा तो मदन फल का जो कल्क होता है वो, शोधन में निरु बस्ती देते हैं वो ज्यादा पैदा होता है, वायु निकल जाता है पूरा इसमें। श्यामक और गवाक्षी शीर से विरेचन देते हैं, मतलब इसमें विरेचन चिकित्सा है पित्त जार्थव दुष्ट में। कफज में मदन फल कषाय से वमन देते हैं, तो ये सब चिकित्सा करेंगे ना तो सब ठीक हो जाता है। और बताया कि कुणव ग्रंथि, क्षीण आर्थव दुष्टि, ग्रंथिभूत आर्थव दुष्टि, पुति भुए निभ और पुरुष मूत्र पुरुष गंधि आर्थव दुष्टि असाध्य होते हैं, परंतु उपद्रव के परिहारार्थ मतलब उपद्रव ठीक करने के लिए ये चिकित्सा बताइए। तो ग्रंथिभूत आर्थव दुष्टि है ना जिसमें क्लॉट्स आ रहे हैं, तो आप ये मार्केट में सब मिलता है, पाठा का चूर्ण मिलता है, त्रेउष्ण मतलब सुंठ मरीच पिपली का चूर्ण मिलता है, और वृक्ष कषाय का काढ़ा बना के पीने के लिए देना है। कुणव ग्रंथि मतलब डेड बॉडी की तरह स्मेल आ रहा होगा, पुति गंधि मतलब पस जैसा आ रहा होगा, मज्जा तुल्य आर्थव दृष्टि जिस तरह से मज्जा निकल रहा है उस तरह का आर्थव दृष्टि होगा। तो भद्रशी या चंदन के क्वाथ का पान पीन करना है, त्रिफला क्वाथ से योनि का प्रक्षालन करना है, योनि भाग धोना है, त्रिफला कल का योनि। अभी क्यों होता है, क्योंकि इन्फेक्शन होता है वहां पे, सर्वे साइटिस जो बोलते हैं उसकी वजह से ऐसा गंदा स्मेल वाला आता है, तो वहां पे इन्फेक्शन को दूर करने के लिए त्रिफला काढ़ा से धोना है, त्रिफला कल्क बना के चटनी जैसा बना के योनि में रखना है। क्षीण आर्थव दृष्टि में क्या करना है, या त्रिफला गुगुल दे सकते हैं, अमृता गुगुल, त्रिफला गुगुल, केशर गुगुल, उससे ये सब ठीक हो जाता है। क्षीण आर्थव दृष्टि है तो उसमें रक्तवर्धक चिकित्सा करना है, आर्थव क्षय के रक्तवर्धक चिकित्सा करेंगे, जैसे आपने दाढ़ी महाबले दे दिया, नवायस लो, ताप्यादि लो, मंडूर भस्म, ताप्यादि लो, चंद्रकला रस, दाढ़ी महाबले, द्राक्षावले, ऐसी दवाइयां दी तो अपने आप रक्त बढ़ जाता है, स्वर्णमाक्षिक भस्म, ये सब से। पथ्य है तो अन्नम शाली एवं मध्यम हिते मासम च पित्तलम, और शाली धान्य जो लाल चावल रहता है केरला साइड में वह देना है, और इसमें और क्या देना है तो मध्य मास और पित्तकर आहार विहार ये सब बंद करना है। अभी ना नेक्स्ट टॉपिक है अस्त्रिक धर, लेकिन ना मैं कुछ मॉडर्न पार्ट पढ़ाना चाहता हूँ, आप लोग मुझे ये बताइए कि मैं आप लोग के पास कौन सी बुक है। हेलो आप स्टूडेंट लोग, आप लोग मुझे ये बताइए कि आप लोग के पास मॉडर्न की कौन सी, 13, 14, 15 ये चैप्टर हम पहले पूरा तीनों 3-4 दिन में कंप्लीट करेंगे। अभी हम एबनॉर्मल जो मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स हैं वो उस पे पूरा कॉन्सेंट्रेट करते हैं। पेज नंबर 178 निकालिए। जब मैं थक जाऊंगा तो मैं बोलूंगा, पहले मैं पढ़ा देता हूँ फिर आप लोग भी रीडिंग करिएगा। ये चैप्टर नंबर 13 निकालिए, 13। इसमें पीडीएफ में 194 नंबर का है और चैप्टर नंबर 13 है, बुक का 178 पेज नंबर। निकाल लिया क्या? यस सर। सब लोगों ने निकाल लिया? स्टार्ट करूं? शैल आई स्टार्ट? यस सर। शुभम जी मैं पढ़ाऊं? यस सर, कंटिन्यू सर। हाँ तो ये चैप्टर नंबर 13, डिसमेनोरिया का मतलब क्या है, पेनफुल मेंस्ट्रुएशन। आप लोगों को हिंदी में एक्सप्लेन करूं कि इंग्लिश में करूं, आप लोग पहले ये बताइए। कोई इंग्लिश इंग्लिश में सुनना चाहता है कि हिंदी में, आप बताइए सर। इंग्लिश में, इंग्लिश में। हाँ ठीक है। डिसमेनोरिया एंड अदर डिसऑर्डर्स ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल, डेफिनेशन, डेफिनेशन ऑफ डिसमेनोरिया। डिसमेनोरिया लिटरली मींस पेनफुल मेंस्ट्रुएशन, व्हेन देयर इज सीवियर पेन ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन देन इट दिस इज नोन एज डिसमेनोरिया, बट ए मोर रियलिस्टिक एंड प्रैक्टिकल डेफिनेशन इंक्लूड्स कॉजेज ऑफ पेनफुल मेंस्ट्रुएशन ऑफ सफिशिएंट मैग्नीट्यूड एज टू इनकैपेसिटेट डे टू डे एक्टिविटीज। मींस व्हेन द डे टू डे एक्टिविटीज आर हैम्पर्ड और इम्बैलेंस्ड और डिस्टर्ब्ड, व्हेन डे टू डे एक्टिविटीज आर डिस्टर्ब
मेंस्ट्रुएशन इज पेनफुल मेंस्ट्रुएशन एंड दिस इज नोन एज डिसमेनोरिया. टाइप प्राइमरी एंड सेकेंडरी. प्राइमरी डिसमेनोरिया स्पास्मोडिक. इन दिस वेरी मच स्पाज़म आर कमिंग इन ऑल दैट एरिया. द प्राइमरी डिसमेनोरिया इज वन वेयर देयर इज नो आइडेंटिफिएबल पेल्विक पैथोलॉजी. मींस नो पेल्विक पैथोलॉजी, नो डिजीज इज प्रेजेंट ओनली ड्यू टू फिजियोलॉजिकल चेंजेस और साइकोसोमेटिक फैक्टर्स आर प्रेजेंट सो पेनफुल मेंसेस आर कमिंग. द प्राइमरी डिसमेनोरिया इज वन वेयर देयर इज नो आइडेंटिफिएबल पेल्विक पैथोलॉजी. इंसिडेंस. The incidence of primary dysmenorrhea of sufficient magnitude with incapacitation is about 15-20%. Means 15-20% patients have primary type of dysmenorrhea. With the advent of oral contraceptives and non-steroidal anti-inflammatory drugs, there is marked relief of the symptom. When oral OC pills are given or non-steroidal anti-inflammatory drugs, means painkillers are given. Means like for example, brufen, pambiflame, boveron, diclofenac sodium. These medicines, painkillers are given. Then pain subsides and marked relief of symptom is seen. Causes of pain. The mechanism of initiation of uterine pain in primary dysmenorrhea is difficult to establish. Means how we can know that there is pain and mechanism. We cannot, all the scientists are not understanding this. What is the mechanism? But the following are to be related. It may be related. All these causes may be related. Mostly confined to adolescents. Due to adolescent age. It may be spasm in the uterine muscles and all broad ligament and fallopian tube and all that. So it may be due to adolescent age. This primary dysmenorrhea is present. Second one is almost always confined to ovulatory cycles. Means in every cycle, these painful menses are coming. The pain is usually cured following pregnancy and vaginal delivery. Means after pregnancy and vaginal delivery, pain automatically subsides. Means no need of treatment is required. Fourth one is the pain is related to dysrhythmic uterine contraction. Means in this uterine contraction, all the myometrium, all the muscles are dysrhythmically contracting in that. And second is uterine hypoxia, means absence of oxygen is present. So pain may be due to that. Maybe that this mechanism may be due to this. First one is psychosomatic factors of tension and anxiety during adolescence. Means psychosomatic, means tension may be present, anxiety may be present. Lower the brain threshold. Second one is abnormal anatomical and functional aspect of myometrium. I told you yesterday sir? That yes sir hindi english dono mix karke bataiye sir. Acha aap ye bachche log jo bol rahe hain wo main bata raha hu. Acha bachche log aap logo ko kya hai aap wo karenge na to zyada acche se hum logo ko clear hoga. Hindi bhi sabhi bachche logo se puchiye na sir. Nahin, sir wo sab likh rahe hain message usme dekhiye aap sir majority sir hindi hi hai hamare paas. Ha sir. तो बहुत ज्यादा दर्द होता है तो इसमें क्या होता है कि 15-20% जो पेशेंट होते हैं जो भी लड़कियां होती हैं ना उनको मेंसेस के टाइम पे बहुत ज्यादा सीवियर पेन होता है. तो इसमें क्या करते हैं कि ओसी पिल्स जो रहते हैं मालाडी वगैरह वो जब देते हैं ना तो ये पेनफुल जो रहता है वो सबसाइड हो जाता है और हर बार कॉम्बीफ्लेम वगैरह खा के या पेन किलर खा के वो रिलीफ मिलता है टेम्पररी. इसका रियल कॉज पता नहीं है कि क्यों होता है. उसके बाद में क्या होता है कि ये सारे थ्योरीज लगाए गए हैं कि इनकी वजह से पेनफुल मेंसेस हो सकते हैं डिसमेनोरिया हो सकता है. तो ये सारे थ्योरी लगाए गए हैं कि एडोलसेंट जब वो युवावस्था में आती है लड़की प्यूबर्टी के बाद तो उसकी वजह से वो नॉर्मल जो साइकिल है वो स्टार्ट जो हो रहा है तो उसमें कुछ ना रास्ते में ब्लॉक है जिसकी वजह से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है इसके वजह से पेन हो रहा है और स्पाज़म आता है. दूसरा होता है कि ओवुलेटरी साइकल्स जब आता है मतलब ओवुलेशन जब होने लगता है आप लोगों ने ओवरीज का सब देखा होगा कि उसमें ग्राफियन फॉलिकल रहता है इमैच्योर ग्राफियन फॉलिकल रहता है फिर वो जो ये रहता है फॉलिकल रप्चर होता है रप्चर होने के बाद फिर वो ओवा से बाहर आके फैलोपियन ट्यूब से ट्रेवल करता है. तो ये जो प्रोसेस है इसमें ही क्या होता है कि पूरा फोर्स लगता है मतलब फोर्सफुली वो जब आने लगता है तो उस
उस टाइम पे पेन पेन बहुत ज्यादा होने लगता है। दूसरा है कि यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन बहुत ज्यादा होता है, डिसरिदमिक होता है, मतलब जो मायोमेट्रियम रहता है उसमें ना रिदम से यूट्राइन कॉन्ट्रेक्शन नहीं होता है, कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन नहीं होता है या ऑक्सीजन नहीं मिलता है, तो उसको बोलते हैं यूट्राइन हाइपोक्सिया। फिर साइकोसोमेटिक फैक्टर, मतलब जब मेंसेस आने वाला होता है तो जो बच्चियां होती है छोटी बच्चियां वो लोग ना बहुत टेंशन में आ जाती है, अभी की नॉर्मल रूटीन था वह रूटीन हमारा बिगड़ गया, हमको मेंसेस शुरू हो गए और मेंसेस में कैसे गीला गीला आता है, उसमें कुछ चेंजेस आने लगते हैं और भी टेंशन आ जाता है, एंग्जाइटी मतलब घबराहट होती है, उसकी वजह से यह और ज्यादा बढ़ जाता है। और उसके बाद में ये जो रहता है ना कि कभी कभी ये थ्रेशोल्ड जो रहता है वह इतना ज्यादा होता है कि वो लेट के रहती है, वो कुछ काम नहीं कर पाती, एक्टिविटी नहीं कर पाती है। फिर सेकेंड वन है एबनॉर्मल एनाटोमिकल एंड फंक्शनल एस्पेक्ट ऑफ मायोमेट्रियम। अगर ना एनाटोमिकली मायोमेट्रियम है उसमें एबनॉर्मलिटी रहे या फंक्शनल एबनॉर्मलिटी रहे मायोमेट्रियम का, मैंने कल बताया था कि उसमें थ्री लेयर्स रहते हैं, पायोमेट्रियम आउटर लेयर जो रहता है यूट्रस का, मिडल लेयर जो रहता है वो मायोमेट्रियम रहता है और इंटरनल रहता है एंडोमेट्रियम रहता है। तो मायोमेट्रियम मतलब मसल फाइबर्स रहते हैं, अगर उसमें एनाटोमिकल कोई एबनॉर्मलिटी रहे या फंक्शनल उसमें कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन कि मतलब जो मेंसेस ऑफ ब्लड है उसको हमें पुश करके बाहर निकालना है वह अच्छे से नहीं हो पा रहा है, तो उसकी वजह से पेन होने लगता है। इसी को बताया कि यूट्राइन बायोमेटेरियल हाइपर एक्टिविटी हैज बीन ऑब्जर्वड इन केसेस विद प्राइमरी डिस्मेनोरिया, मतलब उसमें यूट्राइन बायोमेटेरियम है ना उसमें बहुत ज्यादा हाइपर एक्टिविटी होता है, वो ज्यादा कॉन्ट्रेक्शन होने लगते हैं, जब कॉन्ट्रेक्शन होंगे तो वहां से पेन स्टार्ट होगा, वो पेन स्टार्ट होके लोअर बैक में फिर थाइज मसल्स में और लोअर एब्डोमेन में वहां वो रेडिएट होगा पेन और बहुत ज्यादा सीवियर पेन होने लगता है जो मेंसेस का टाइम होता है, और स्टार्टिंग में 3 दिन तक तो बहुत ज्यादा पेन होने लगता है। कुछ कुछ लोगों को प्री मेंसेस का पेन होने लगता है, मतलब मेंसेस आने वाले हैं उसके पहले ही हैवीनेस लगने लगेगा, ब्रेस्ट में बहुत ये हैवी हैवी लगेगा, फिर वहां पेन शुरू हो जाएगा, लोअर बैक में पेन शुरू हो जाएगा, फिर पेन के बाद उसका मेंसेस आने लगता है। द आउटर मायोमेट्रियम एंड द सब एंडोमेट्रियल मायोमेट्रियम आर फाउंड टू बी डिफरेंट स्ट्रक्चरली एंड फंक्शनली, मतलब जो मायोमेट्रियम के दो लेयर होते हैं, एक आउटर मायोमेट्रियम होता है और एक सब एंडोमेट्रियम, मतलब जो सब एंडोमेट्रियम जो लेयर होता है उसके साथ जो कनेक्टेड रहता है उसको सब एंडोमेट्रियल मायोमेट्रियम बोलते हैं। तो इनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, फंक्शन भी डिफरेंट होता है। द सब एंडोमेट्रियल लेयर ऑफ मायोमेट्रियम इज नोन एज जंक्शनल जोन जेड, दिस इज मार्क हाइपर पेरिस्टाल्टिक ऑफ जेड जोन इन द वुमन विद एंडोमेट्रियस एंड एडेनोमायोसिस। कुछ डिजीजेस होते हैं एंडोमेट्रियोसिस एंड एडेनोमायोसिस। एंडोमेट्रियोसिस जो रहता है उसमें इन्फ्लेमेशन रहता है बहुत ज्यादा ना, बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन रहता है एंडोमेट्रियम का लेयर में, और वो इन्फेक्शन इतना ज्यादा होता है उसकी वजह से क्या होता है कि वो इंटरनली तो एंडोमेट्रियम को ये करेगा इन्फ्लेम्ड करेगा ही, वो ना बाहर भी आ जाता है, पूरा एंडोमेट्रियम के ऊपर कवरिंग कर देता है, और उसमें क्या सिम्टम रहते हैं तो हैवी मेंसेस होते हैं और बहुत ज्यादा क्लॉट जाते हैं और बहुत बहुत दिन तक बहुत ज्यादा पेन होता है इसको, और हाइपर पेरिस्टाल्सिस ये मतलब उसमें बहुत ज्यादा एक्टिविटी होती है बहुत ज्यादा। और दूसरा है एडेनोमायोसिस। एडेनोमायोसिस में क्या होता है कि जिस तरह से अर्श होता है मतलब पाइल्स का अर्श का अंकुर होता है उससे प्रोजेक्शन निकल जाते हैं, मतलब छोटे छोटे अर्श की तरह अंदर ही अंदर एंडेनोमायोसिस में लेयर्स आ जाते हैं, लेयर्स नहीं आते मतलब ऐसे अंकुर, जिस तरह से चने का अपने अंकुर लगाया या कोई दाल का स्प्राउटेड जो चीज रहता है उस तरह से कुछ ना एबनॉर्मल चीज का ग्रोथ हो जाता है, और उसकी वजह से क्या होता है उसमें भी हैवी मेंसेस आते हैं बहुत ज्यादा। तो इसमें क्या होते हैं हाइपर पेरिस्टाल्सिस, मतलब बहुत ज्यादा पेनफुल होते हैं, मेंसेस भी आते हैं, तो इसमें एंडोमेट्रोसिस का इलाज नहीं है एलोपैथी में, एडिनोमायोसिस का भी इलाज नहीं है आयुर्वेद में है, ये सिम्टम होते हैं। इन वुमेन विद डिसमेनोरिया सिग्निफिकेंट चेंजेस इन जे जेड सीन, जो जंक्शनल जोन है उसमें जिनको बहुत डिसमेनोरिया होता है उसमें ये बहुत सारे चेंजेस दिखते हैं। इरेगुलर थिकनिंग एंड हाइपरप्लेशिया स्मूथ मसल, मतलब उसमें इरेगुलर थिकनिंग होती है, आप लोगों ने देखा होगा कि ये एंडोमेट्रियम में हर महीने में कुछ ये थिकनिंग होने लगती है, लेकिन इसमें क्या होता है डिसमेनोरिया में इरेगुलर होता है, एक पैटर्न में रेगुलर नहीं होता है। और हाइपरप्लेशिया स्मूथ मसल, स्मूथ मसल जो रहते हैं ना उसमें बहुत ज्यादा सेल्स होते हैं, उनका डेवलपमेंट हाइपरप्लेशिया मतलब बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हो जाता है जो एबनॉर्मल होता है, एंड लेस वेस्कुलैरिटी,
व्यक्ति मतलब वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन जो है वो कम हो रहता है, दिस इज नोन एज जंक्शनल जोन हाइपरप्लेशिया, तो ये डिजीज होती है जंक्शनल जोन हाइपरप्लेशिया। फिर है डिसपेरिस्टाल्सिस एंड पेरिस्टाल्सिस एंड हाइपर एक्टिविटी ऑफ यूट्राइन, दिस दैट आर द इम्पोर्टेंट मैकेनिज्म ऑफ प्राइमरी डिसमेनोरिया। मतलब डिसपेरिस्टाल्सिस, डिसपेरिस्टाल्सिस मतलब एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, ऐसा इरिदमिक जो होता है, या हाइपर एक्टिविटी ऑफ यूट्राइन, जो जंक्शनल जोन रहते हैं, जंक्शनल जोन कौन से होते हैं, सब एंडोमेट्रियल लेयर होते हैं उसमें, मतलब अनरिदमिक होता है, इसकी वजह से ये पेन होने लगता है। थर्ड पॉइंट है कि इम्बैलेंस इन द ऑटोनोमिक नर्वस कंट्रोल ऑफ यूट्राइन मसल, मतलब जो हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसका ओवर एक्टिविटी होना, देयर इज ओवर एक्टिविटी ऑफ सिंपैथेटिक नर्व्स, मतलब ब्रेन से सिग्नल आ रहा है और सिंपैथेटिक नर्व्स जो रहते हैं जो फाइट फ्लाइट ऐसा जो बताया जाता है ना, उसका ओवर एक्टिविटी होने लगता है, उससे पेन बहुत ज्यादा होता है। एंड हाइपर टोनिसिटी ऑफ सर्कुलर फाइबर्स ऑफ इस्थमस एंड इंटरनल लॉस, मैंने जो एनाटॉमी में आप लोगों को पढ़ाया था कि इंटरनल लॉस होता है, इस्थमस होता है, वहां पे ना बहुत ज्यादा ना सर्कुलर फाइबर्स होते हैं उसमें भी हाइपर टोनिसिटी होती है, मतलब वहां पे भी रिदम बहुत जल्दी जल्दी आने लगता है, कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन कॉन्ट्रेक्शन ज्यादा बढ़ जाता है। द रिलीफ ऑफ पेन फॉलिंग डायलिटेशन ऑफ सर्विक्स और फॉलिंग वजाइनल डिलीवरी मे बी एक्सप्लेन बाय द डैमेज ऑफ एड्रोजेनिक न्यूरॉन्स विद फेल टू रीजनरेट। अब क्या होता है कि जब वजाइनल डिलीवरी हो जाती है, वजाइना जब ओपन हो जाता है, डायलेट हो जाता है, या सर्विक्स भी ओपन हो जाता है, तो वहां पे जो एड्रीनर्जिक न्यूरॉन्स जो रहते हैं जिससे जिसमें हाइपर एक्टिविटी की तरफ पेन हो रहा है, तो वह ना डैमेज हो जाते हैं वहां पर, तो उसकी वजह से क्या होता है कि अपने आप पेन ऐसा फील नहीं होता। तो ये वजाइनल डिलीवरी के बाद ऐसा डॉक्टर्स भी बताते हैं कि आपको जो ये पेन हो रहा है, डिसमेनोरिया हो रहा है, डिसमेनोरिया मतलब पेनफुल मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, वो वजाइनल डिलीवरी के बाद नॉर्मल हो जाएगा, वो ऑटोमेटिकली फिजियोलॉजिकल है और ठीक हो जाएगा, उसका परमानेंट इलाज है कि प्रेगनेंसी होना और डिलीवरी होना। उसके बाद में फोर्थ पॉइंट, रोल ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन। अब प्रोस्टाग्लैंडिन जो रहते हैं हॉर्मोन, उनका एक्टिविटी क्या रहता है कि वही पेन ज्यादा मतलब स्टिमुलेट करते हैं। तो इसमें ये बता रहे हैं कि इन ओवुलेटरी साइकल्स अंडर द एक्शन ऑफ प्रोजेस्टेरोन प्रोस्टाग्लैंडिन आर सिंथेसाइज फ्रॉम द सेक्रेटरी एंडोमेट्रियम। मतलब जो प्रोजेस्टेरोन जो रहता है, जब ओवरीज प्रोजेस्टेरोन का सिक्रीशन कर रहा है, तो जो ये हार्मोन होता है प्रोस्टाग्लैंडिन, उनका सिंथेसिस होता है PGF2 अल्फा PGE2, इसका सिंथेसिस होता है और वह सेक्रेटरी एंडोमेट्रियम से सिक्रीट होते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिंस आर रिलीज विद मैक्सिमम प्रोडक्शन ड्यूरिंग शेडिंग ऑफ एंडोमेट्रियम। जब शेडिंग होता है एंडोमेट्रियम का मेंसेस के टाइम पे, तो प्रोस्टाग्लैंडिन बहुत ज्यादा मात्रा में सिक्रीट होने लगते हैं। PGF2 अल्फा इज स्ट्रॉन्ग वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर। जो प्रोस्टाग्लैंडिन होता है ना, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन होता है, मतलब वहां पे जितने भी ब्लड वेसल्स वगैरह है उनका कॉन्स्ट्रिक्शन करता है, विच कॉजेज इश्चिमिया। इश्चिमिया मतलब वो क्या करता है कि एक तरह से वहां पे एक अलग तरह का रिदम दे देता है, वहां ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाती है, और जैसे हार्ट में एंजाइना पेक्टोरिस का पेन होता है कि वहां पे टेम्पररी सूख गया है। जैसे आप लोगों ने क्या किया, एक बलून लिया, बलून में बड़ा सा बलून को फुला दिया, और आपने क्या किया कि वहां पे कुछ भाग को ना ऐसे गांठ मार दिया। गांठ मारने के बाद क्या होगा कि बलून जो है उसको आप प्रेस करेंगे, अगर उसको रिदम से प्रेस कर रहे हैं, वो जो गांठ है वो इम्बेलेंस हो जाएगा, और वहां पे जो इस्टिमिक चेंजेस आते हैं, जैसे मैंने गांठ बताया, उस तरह से एक भाग में ना सूख जाता है। सूखने की वजह से क्या होता है कि मायोमेट्रियम या हार्ट में वहां पे रिदम अच्छे से नहीं आ पाता, तो जब रिदम इम्बेलेंस हो जाएगा तो कॉन्स्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन ऐसा ये सारा पैटर्न हो जाएगा। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? yes, समझ आ रहे हैं मैं जो बोल रहा हूँ? हेलो, यस सर, बच्चे लोग? हाँ, तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन का वहाँ पे रोल रहता है, वो वही पेन स्टार्ट करता है, वही मतलब बॉडी में ये प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रीशन की वजह से पेन बढ़ जाता है, आइदर ड्यू टू इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन और इंक्रीज सेंसिटिविटी ऑफ द मायोमेट्रियम टू द नॉर्मल प्रोडक्शन ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन, देयर इज इंक्रीज मायोमेट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। अब प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रीशन ज्यादा हो रहा है, मुझे ना कोई फोन करके डिस्टर्ब कर रहा है, मैं उसको ब्लॉक करता हूँ, एक मिनट बस।
इनका सिक्रीशन ज्यादा होने लगता है तो ना मायोमेट्रियल का कॉन्ट्रेक्शन ज्यादा होता है और उसमें विद और विदाउट दिस एरिथमिया मतलब उसका जो रिदम होता है वो या तो नॉर्मल होगा या एबनॉर्मल होगा. द पॉसिबल कॉजेज ऑफ कॉज ऑफ पेन ओइंग टू दिस दैट चेंज इज शोन सिस्टमेटिकली बिलो. अभी इसमें एक और थ्योरी बताया है कि रोल ऑफ वैसोप्रेसिन. वैसोप्रेसिन एक हार्मोन रहता है उसका भी अगर सिक्रीशन ज्यादा हो रहा है तो पेन ज्यादा हो रहा है. तो ये एक थ्योरी है. तो दिस इज इंक्रीज वैसोप्रेसिन रिलीज ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन इन वुमेन विद प्राइमरी डिसमेनोरिया. मतलब जो वैसोप्रेसिन का ज्यादा रिलीज हो रहा है तब भी जो पेन होता है वो ज्यादा बढ़ जाता है. दिस एक्सप्लेन्स द परसिस्टेंस ऑफ पेन इन केसेस इवन ट्रीटेड विद एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन ड्रग्स. जब एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन ड्रग्स दिया जाता है आप लोगों ने फार्मेक में पढ़ा होगा कि पेन के लिए पेन सब्साइड करने के लिए एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन ड्रग्स दिया जाता है. तो जब ये दिया जाता है तो ये पेन जो होता है वो कम हो जाता है. तो इसलिए ऐसा कंक्लूजन निकाला जाता है कि वैसोप्रेसिन का भी वहां रोल है. द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इज येट टू बी एक्सप्लोर्ड. मतलब अभी वैसोप्रेसिन का फंक्शन कैसे होता है ये अभी रिसर्च का टॉपिक है. वैसोप्रेसिन इंक्रीजेस प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस. ये क्या करता है कि वैसोप्रेसिन जो हार्मोन होता है वो पेन का जो हार्मोन है प्रोस्टाग्लैंडिन उसका सिंथेसिस को इंक्रीज कर देता है. एंड इट ऑल्सो इंक्रीजेस मायोमेट्रियल एक्टिविटी डायरेक्टली. वैसोप्रेसिन क्या करता है प्रोस्टाग्लैंडिन का भी सिंथेसिस करता है और मायोमेट्रियम का जो एक्टिविटी है मतलब जो कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन ये जो होता है कॉन्ट्रेक्शन वगैरह उसको भी वो बहुत एनहांस कर देता है. इट कॉजेज यूट्रेन हाइपर एक्टिविटी एंड डिसरिदमिक कॉन्ट्रेक्शन. मतलब हाइपर एक्टिविटी हो जाती है यूट्रस में और डिसरिदमिक कॉन्ट्रेक्शन होने लगते हैं. फिर क्या होता है इश्चिमिया एंड हाइपोक्सिया. इश्चिमिया मतलब कोई भाग ना यूट्रस का कोई भाग ड्राई हो जाता है और वहां पे हाइपोक्सिया मतलब ऑक्सीजन नहीं मिलता और उसकी वजह से पेन होने लगता है. तो ये काम सारा होने लगता है. फिर है एंडोथेलिन. एंडोथेलिन कॉजेस मायोमेट्रियल स्मूथ मसल कॉन्ट्रेक्शन. ये भी एक हार्मोन रहता है. इसका भी थ्योरी बनाया है कि मायोमेट्रियम स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन होने लगता है स्पेशली इन एंडोमेट्रियम जंक्शन. एंडोथेलिन इन एंडोमेट्रियम कॉज एंडोथेलिन इन एंडोमेट्रियम कैन इंड्यूस PFZ20. मतलब एक तरह का अलग तरह का यह PF मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन का एक टाइप है 2α यह सिक्रेट करने लगता है. लोकल मायोमेट्रियल इश्चिमिया कॉज बाई एंडोथेलिन एंड PGF 2α एग्रेवेट यूट्रेन पेरिस्टाल्टिस एंड हाइपर एक्टिविटी. मतलब उसमें ना रिदम जो रहता है वो मतलब डिस्टर्ब टाइप का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है और हाइपर एक्टिविटी होने लगता है. फिर सेवन पॉइंट है कि प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर PAF इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद द इटियोलॉजी ऑफ डिसमेनोरिया एज इट कॉन्सेंट्रेशन इज फाउंड हाई. लिकोट्राइन्स एंड PAF आर वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन कॉन्स्ट्रिक्टर्स एंड स्टिमुलेट मायोमेट्रियल कॉन्ट्रेक्शन. मतलब PAF का भी वहाँ रोल है ये प्रॉब्लम शुरू होने के लिए. अभी ऐसा डायग्राम बनाएं. पॉसिबल कॉजेज ऑफ पेन. तो प्रोजेस्ट्रॉन जो रहता है इस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन तो वो क्या करता है PGF2 उसका सिंथेसिस करेगा रिलीज करेगा और उससे क्या होगा कि एंडोथेलिन लिकोट्राइन PAFS इसका सिक्रीशन होगा और मायोमेट्रियल कॉन्ट्रेक्शन बढ़ेगा डिसमेनोरिया होगा प्लस माइनस. और दूसरा इससे होगा PGF2 से प्रोस्टाग्लैंडिन से क्या होगा रिड्यूस ब्लड फ्लो. मतलब ब्लड फ्लो कम हो जाएगा. जब ब्लड फ्लो कम हो जाएगा तो यूट्रस का कुछ भाग ड्राई हो जाएगा तो उसकी वजह से मायोमेट्रियल एंजाइना होगा और पेन होने लगेगा. पेशेंट प्रोफाइल. प्राइमरी डिसमेनोरिया इज प्रीडोमिनेंटली कन्फाइंड टू एडोलसेंट गर्ल्स. मतलब ये जो रहता है ये एडोलसेंट गर्ल्स को होता है और इसमें कोई पैथोलॉजी नहीं रहती है. ये ना मतलब हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से हो रहा है या प्रोस्टाग्लैंडिन की सिक्रीशन की वजह से हो रहा है. इसमें कोई बीमारी नहीं होती है. ये नेचुरल होता है. इट यूजुअली अपीयर्स विद इन 2 ईयर्स ऑफ मेनार्के. मतलब जब मेंसेस शुरू हुए फर्स्ट मेंसेस से 2 साल तक ये नॉर्मल रहता ही है. द मदर और हर सिस्टर में भी डिसमेनोरिक. मतलब माँ को भी होगा उसकी सिस्टर को भी ये होगा और इस बेटी को भी हुआ रहता है. इट इज मोर कॉमन अमोंगेस्ट गर्ल्स फ्रॉम एफ्लुएंट सोसाइटी. मतलब जो बहुत रिच वगैरह रहते हैं जिनका एक्सरसाइज वगैरह नहीं होता है उन लोगों को ये डिसमेनोरिया का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होता है. जो लोग फैट होते हैं बहुत रिच होते हैं उन लोगों को ये होता है. जो लोग मेहनत वगैरह करते हैं मिडिल क्लास लोअर मिडिल क्लास उन लोगों को ये नहीं होता है. फिर क्लिनिकल फीचर्स देखेंगे तो क्या होते हैं. द पेन बिगिंस ए फ्यू आवर्स बिफोर और जस्ट विद द ऑनसेट ऑफ मेंस्ट्रुएशन. जब ये मेंस्ट्रुएशन होने लगता है तो उसके पहले या जैसे ही मेंसेस आ रहे हैं तब ना बहुत ज्यादा पेन शुरू हो जाता है.
सिवियरिटी ऑफ पेन यूजुअली लास्ट फॉर फ्यू आवर्स में एक्सटेंड टू 24 आवर्स, मतलब 24 घंटे हो जाएगा, बट सेल्डम परसिस्ट बियॉन्ड 48 आवर्स, मतलब कंटिन्यूटी में, सेल्डम का मतलब है कंटिन्यूटी में बार बार, या 48 आवर्स तक, मतलब 2 दिन तक भी पेन रह सकता है। द पेशेंट इज स्पास्मोडिक, मतलब पेन जो रहता है ना स्पाजम में आता है, मतलब मसल्स पे मसल्स ऐसे, एक ऐसे स्पाजम का मतलब है कि नस पे नस चढ़ती है, इस तरह का पेन होता है और स्पाजम होता है, ट्विस्टिंग होता है उसमें, एंड कन्फाइंड टू लोअर एब्डोमेन, मतलब स्पाजमोटिक होता है और लोअर एब्डोमेन में बहुत ज्यादा होने लगता है जहाँ पर यूट्रस रहता है। मे रेडिएट टू द बैक, यह बैक में रेडिएट करता है पेन, एंड मिडल एस्पेक्ट ऑफ थाइस, थाइस जो है अपना जंगा भाग है वहां पे बहुत ज्यादा ये फैल जाता है, पेन बहुत ज्यादा पेन होता है। और क्या होता है, सिस्टमिक डिस्कम्फर्ट लाइक नोशिया, मतलब जी मिचलाता है, ऐसे उल्टी आने जैसा मन होता है, फिर वॉमिटिंग भी होती है, फटीग ऐसे थकावट होती है, डायरिया होता है, लूज मोशन होता है, हेडेक होता है, टैकीकार्डिया मतलब हार्ट का जो रिदम है वो ज्यादा बढ़ जाता है, मे बी एसोसिएटेड, इट मे बी अकंपेनीड बाय वैसोमोटर चेंजेस कॉजिंग पेलर, मतलब इसमें क्या होता है कि वैसोमोटर चेंजेस होते हैं, मतलब ब्लड का, ब्लड वाहिनी जो आर्टरीज और वेन्स होते हैं उसमें कॉन्स्ट्रिक्शन होते हैं, बहुत ज्यादा कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, उसकी वजह से ब्लड सप्लाई नहीं होता, इसलिए ना चेहरा एकदम मलिन हो जाता है, मतलब पेलार मतलब बहुत ज्यादा ऐसे निस्तेज हो जाता है। कोल्ड स्वेट, मतलब उसमें ठंडी लगती है बहुत ज्यादा, ऐसे पेशेंट बोलती है कि हमें बहुत ठंडी लग रही है। फिर ओकेजनल फेंटिंग, मतलब चक्कर भी आने लगता है। रेयरली सिनकोप एंड कोलैप्स, मतलब कभी भी बेहोश हो जाती है, उसमें ब्रेन में भी ब्लड सप्लाई नहीं होता, इन सीवियर केसेस में भी एसोसिएटेड। एब्डोमिनल एंड पेल्विक एग्जामिनेशन डज नॉट रिवील एनी एबनॉर्मल फेंटिंग, अगर आपने एब्डोमिनल एग्जामिनेशन किया या पेल्विक एग्जामिनेशन किया, ऐसे तो करना नहीं है क्योंकि हाइमिन इंटैक्ट होता है, तो पर वजनल एग्जामिनेशन नहीं करना, बस ऐसे ही आप ऊपर ऊपर से देखेंगे तो कोई भी चीज एबनॉर्मल नहीं दिखेगा, वो ऐसे दिखेगा कि वो नॉर्मल है, और ये प्राइमरी डिसऑर्डर क्या है, मतलब इसमें कोई पैथोलॉजी नहीं होती है, कोई डिजीज की वजह से नहीं होता, ये होता ही है। ट्रीटमेंट क्या करना है, जनरल मेजर्स इंक्लूड इंप्रूवमेंट ऑफ जनरल हेल्थ एंड सिंपल साइकोथेरेपी इन टर्म्स ऑफ एक्सप्लेनेशन एंड एश्योरेंस, मतलब उसको ना काउंसलिंग करना है कि बेटा आपको होगा, ये नॉर्मल है, आप पेन किलर खा लीजिए और घबराइए मत, उसको एंग्जाइटी से निकालना है, एश्योरेंस देना है कि सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, तो वो ना अपने आप, जब उसका सुनने से उसको एश्योरेंस मिलेगा तो अपने आप उसको अच्छा लगेगा। यूजुअल एक्टिविटीज इंक्लूडिंग स्पोर्ट्स आर टू बी कंटिन्यूड, मतलब अगर वो स्पोर्ट्स में जा रही है, खेलना कूदना है, मेंसेस के टाइम पे पेन हो रहा है तो उसको पेन किलर देके आप बोलिए कि खेल सकते हो आप। ड्यूरिंग मेंसेस बॉयल शुड बी केप्ट एम्प्टी, मतलब जब मेंसेस होता है ना तो उसका पेट साफ होना जरूरी है, कॉन्स्टिपेशन नहीं होना चाहिए, अगर कॉन्स्टिपेशन रहा तो पेन ज्यादा बढ़ेगा। माइल्ड एनाल्जेसिक्स, एनाल्जेसिक मतलब पेन किलर, तो आप क्रोसिन दे दीजिए, कॉम्बिफ्लेम दे दीजिए, पैरासिटामोल दे दीजिए, ब्रूफेन दे दीजिए, डाइक्लोफिनेक सोडियम दे दीजिए, ऐसे कुछ पेन किलर देना है, और एंटी स्पास्मोटिक ड्रग्स ऐसे कुछ दे देंगे हम लोग, जैसे साइक्लोपाम करके एक टेबलेट आता है, वो मसल का स्पाजम को कंट्रोल करता है, तो बहुत सारे डॉक्टर्स गायनेकोलॉजिस्ट साइक्लोपाम का दवाई देते हैं, वो जब देते हैं तो अपने मेंसेस का पेन निकल जाता है, कुछ तकलीफ नहीं होता। हैबिट फॉर्मिंग ड्रग्स सच एज पिथिडिन और मॉर्फिन मस्ट नॉट बी प्रिस्क्राइब्ड, मतलब जो ये आदत डालने वाले, जो जैसे आजकल ये आ रहे हैं बॉलीवुड एक्ट्रेस लेते हैं मॉर्फिन, गांजा वगैरह जो ले रहे हैं, मारिजुआना वगैरह, तो जो अफीम से बनाई हुई दवाइयां हैं वो सब नहीं देना है, नहीं तो क्या होता है कि आदत पड़ जाती है, अगर वो आदत पड़ गई तो उसके बिना रहा ही नहीं जाएगा, हर समय उसमें ही रहने का मन करेगा। विद दिस सिंपल मेजर्स ऑफ पेन इज रिलीव्ड इन मेजोरिटी, और फिर है ड्रग्स यूज्ड आर प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेटाइज इनहिबिटर्स, मतलब जो प्रोस्टाग्लैंडिन को सिक्रीट नहीं करने वाले इनहिबिटर्स रहते हैं, टेबल 13.1 में दिया है, नीचे आप देखिए टेबल, उसमें दिया है कॉमनली यूज्ड NSAID, मतलब नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स, ये क्या है तो फिनेमेट ग्रुप में मेफेनिमिक एसिड 250 to 500 mg का टेबलेट आता है 8 आवरली, मतलब 8-8 घंटे में उसका काम होता है, 8-8 घंटे के बाद देना है। फ्लूफेनेमिक एसिड 100 to 200 mg 8 आवरली ये दिया जाता है। फिर प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव्स आइबोप्रोफेन, मतलब ब्रूफेन जो मैंने बताया 400 mg 8 आवरली देना है, या नेप्रोसेन 250 mg 6 आवरली देना है, या इंडोमेथासिन 25 mg 8 आवरली देना है, इससे ना बहुत ज्यादा फायदा होता है। अभी इसी को ऊपर देखेंगे तो क्या दिया है, प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेटेज इनहिबिटर PSIs, दिस ड्रग्स नॉट ओनली रिड्यूस द प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस बाय इनहिबिशन ऑफ साइक्लोऑक्सीनेज
oxygenase enzyme but also have a direct analgesic effect. Intrauterine pressure is reduced significantly. Any of the preparation listed in the table can be used orally for 2 to 3 days starting with the onset of period. मतलब मेंसेस आने वाला है उसके 2-3 दिन पहले ही यह जो है पीएसआई ड्रग्स दे दीजिए आप लोग तो पेन कम हो जाए. द ड्रग शुड बी कंटिन्यूड फॉर 3 to 6 cycles. ये जब देंगे तो पेन फिर अपने आप कम हो जाएगा और फिर ज्यादा पेन नहीं होगा. अभी मैं ब्रेक करूँ क्या, मतलब लेक्चर को स्टॉप करूँ? प्राइमरी डिसमेनोरिया मतलब जो लड़कियों को ना पेन हो रहा है तो उसमें क्या क्या देना है, तो पहले एश्योरेंस देना है, मतलब उनको आश्वासन देना है कि बेटा आप चिंता मत करो, आपका पेन कम हो जाएगा, ये नॉर्मल है, ये सबको होता है, ऐसे एश्योरेंस देना है. सेकंड है एनाल्जेसिक मतलब पेन किलर देना है. दूसरा एंटी स्पास्मोटिक ड्रग्स जो मसल्स पे काम करता है और स्पाजम को ठीक करता है उसको एंटी स्पास्मोटिक ड्रग्स बोलते हैं. फिर तीसरा है टू एम्प्टी द बाउल मतलब पेट साफ होने वाली दवाइयां देनी है, तो एलोपैथी में डाइक्लोफिनेक सोडियम देते हैं, सॉरी ये देते हैं टेल्कोलेक्स देते हैं या अलग अलग प्रीमेफिन देते हैं, वो लिक्विड देते हैं जिससे पेट साफ होता है. आयुर्वेद में हम लोग एरेंड तेल देते हैं या गंधर्वेद की देते हैं या त्रिफला चूर्ण देते हैं, मतलब पेट साफ होना चाहिए उसका. फिर है एनकरेज नॉर्मल एक्टिविटीज, उसको बोलना चाहिए कि आप खेलो कूदो काम करो सब कुछ करो, ऐसा नॉर्मल एक्टिविटीज के लिए उसको बोलना चाहिए. ऐसा नहीं कि रूम बंद करके एक बैठिए और उसको मेंसेज आ रहे हैं पेन हो रहा है और वो लेटी है और तड़प रही है, ऐसा नहीं है. फिर है अगर ये सब फेल हो गया, हम सबने साइकोलॉजिकल इफेक्ट सब किया और ऐसे से किया, अगर ये सब से नहीं हो रहा है तो क्या करना है, नो कॉन्ट्राइंडिकेशन फॉर प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिटर, मतलब इसके लिए कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है, आप सबको दे सकते हैं. प्रेजेंस ऑफ कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ पिल, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल रहता है उसमें कॉन्ट्राइंडिकेशन होता है कि जो छोटी लड़कियां हैं उनको कितने दिन तक देना है, कंटिन्यू नहीं देना तो बाद में उनको प्रॉब्लम होगा. और पेशेंट वांटिंग प्रेगनेंसी, जिनको प्रेगनेंसी है उनको हम दे सकते हैं. प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिटर जो रहते हैं पीएसआई जो रहते हैं 3 to 6 cycles तक देना चाहिए, मतलब 3 से 6 महीने तक हमें देना चाहिए. नो कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ आइदर, इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है. और ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी रहते हैं वो भी हम 3 से 6 cycles तक दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं देना चाहिए. और उसके ऊपर क्या बता है, नो कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ पिल्स, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, वो भी सारे स्टेरॉइड और हार्मोन से रहते हैं, मतलब स्टेरॉइड नहीं सॉरी उसमें हार्मोन से रहते हैं, इस्ट्रोजन का ही सब रहते हैं, तो वो सब दे सकते हैं. वांटिंग कॉन्ट्रासेप्शन, जिनको कॉन्ट्रासेप्शन चाहिए कि गर्भ निरोधक, उनको प्रेगनेंसी नहीं चाहिए और उनको पेन हो रहा है तो उनको हम दे सकते हैं. प्रेजेंस ऑफ कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ पीएसआई, जिनको ना पीएसआई का जो है प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिटर का कॉन्ट्राइंडिकेशन है, वो आपके ड्रग टुडे जो बुक आता है उसमें दिया होगा, तो उसमें जो कॉन्ट्राइंडिकेशन है उसमें आप ये दे सकते कॉन्ट्रासेप्टिव ओसी पिल्स दे सकते हैं जिसमें पीएसआई का कॉन्ट्राइंडिकेशन है कि कौन कौन से कंडीशन में नहीं देना है, कोई कौन से बीमारियां होती है उसमें नहीं देना होता है. और ये सब भी फेल हो गया तो क्या करना है, यूएसजी करना है, अल्ट्रासोनोग्राफी करना है या लैप्रोस्कोपी करना है टू एक्सक्लूड पेल्विक पैथोलॉजी, और हमें फिर सेकेंडरी एमेनोरिया में वो चला जाएगा, तो हमें पैथोलॉजिकल कंडीशन देखना है, उसमें एंडोमेट्रोसिस वगैरह जो है मतलब इन्फ्लेमेशन ऑफ एंडोमेट्रियम वगैरह है क्या वो देखना है. उसके बाद भी अगर फेल हो गया तो जो सर्विक्स का एरिया होता है कभी कभी बहुत ज्यादा कॉन्ट्रिक्ट हुआ रहता है, तो उसको डायलेटर से हमें डायलेट करना होता है सर्विक्स को, फिर लैप्रोस्कोपी करके चेक करना है लैप्रोस्कोप डाल के, तो क्या होता है यूट्राइन नर्व एबलेशन, मतलब यूट्राइन नर्व जो जा रही है और वो बहुत ज्यादा हाइपर स्टिमुलेट हो रही है तो एबलेशन मतलब उसको कट कर देना है, उससे ना पेन नहीं होगा. दूसरा प्री सैक्रल नेरेक्टॉमी, मतलब जो सैक्रल सैक्रल जगह से जो जा रहे हैं स्पाइनल नर्व जा रहे हैं जिसकी वजह से पेन बहुत ज्यादा लोअर बैक में हो रहा है और यूट्रस में स्पाजम आ रहे हैं, वो नर्व को कट कर देना है इसके. और ये रेयरली ही किया जाता है, ये कर देंगे तो पता ही नहीं चलेगा, फिर वो प्रोटेक्शन का जो मैकेनिज्म है वो पता ही नहीं चलेगा, ये रेयरली ही किया जाता है और हमेशा नहीं किया जाता. फिर दूसरा है कॉक्स वन एंड कॉक्स टू, ये आप लोगों को फार्माकोलॉजी में पढ़ा होगा. सेलेक्टिव इनहिबिटर्स ऑफ एंजाइम कॉक्स टू में है सिमिलर एनर्जेटिक एफिकेसी बट फ्यूअर साइड इफेक्ट, मतलब एनर्जेटिक एफिकेसी इनका रहता है कॉक्स वन ड्रग्स एंड कॉक्स टू ड्रग्स, वो देना चाहिए. दूसरा है ट्रांसडर्मल यूज ऑफ स्मूथ मसल रिलैक्सेंट ग्लिसराइड ट्राइनाइट्रेट इज यूजुअल आल्सो यूज्ड करेंटली, मतलब ये जो है वो इंजेक्शन हम देते हैं उससे भी मसल रिलैक्स हो जाते हैं और फायदा होता है. द सुटेबल कॉजेज आर कंपैरेटिवली यंग एज एंड हैविंग कॉन्ट्राइंडिकेशन टू पिल, द कॉन्ट्राइंडिकेशन ऑफ इट्स यूज एलर्जी टू एस्पिरिन,
पोर्शन विद हैवी पीरियड्स, जिसको बहुत ज्यादा हैवी पीरियड्स होते हैं उनको ओसी पिल दे सकते हैं, जिनको कंट्रासेप्टिव चाहिए कि हमें बच्चा ना हो, और शादीशुदा लड़कियां हैं और 1-2 साल के लिए उनको बच्चा नहीं चाहिए, उनको ओसी पिल देते हैं। तीसरा है अनरेस्पॉन्सिव और कॉन्ट्राइंडेशन टू एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन ड्रग्स, जिनको एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन ड्रग्स से साइड इफेक्ट हो रहा है या उससे फायदा नहीं हो रहा है, उनको ओसी पिल देना है। द पिल शुड बी यूज फॉर 3 to 6 साइकिल। फिर है डाइड्रोजेस्टेरोन, एक मेडिसिन होता है, इट डज नॉट इनहिबिट ओवोल्यूशन, ये ओवोल्यूशन को स्टॉप नहीं करेगा, बट प्रोबेबली इंटरफेयर्स विद ओवेरियन स्टेरॉइडल जेनेसिस। द ड्रग शुड बी टेकन फ्रॉम डे 5 टू ऑफ ए साइकिल टू 20 डेज, इट शुड बी कंटिन्यूड फॉर 3 to 6 साइकिल। इफ द अबव प्रोटोकॉल फेल्स, लैप्रोस्कोपी इज इंडिकेटेड, लैप्रोस्कोप डाल के और चेक करना है टू फाइंड आउट एनी पेल्विक पैथोलॉजी, अकाउंट फॉर पेन, द इंपॉर्टेंट वन बीइंग एंडोमेट्रियोसिस। एंडोमेट्रियोसिस मैंने बताया कि एंडोमेट्रियम में इन्फ्लेमेशन होता है और वो पूरा यूट्रस के ऊपर, ओवरीज, फैलोपियन ट्यूब सबको कवर कर देता है। ये हमें देखना है कि कोई पैथोलॉजी, कोई बीमारी तो नहीं है। फिर सर्जरी करना है तो ट्रांसकुटेनियस इलेक्ट्रिक नर्व स्टिमुलेशन, TNS, हैज बीन यूज्ड टू रिलीव डिसमेनोरिया। ये एक नर्व होता है, उसमें ना इलेक्ट्रिक का ऐसे स्टिमुलेशन देते हैं, तो उससे ना बहुत फायदा होता है। रिजल्ट्स आर नॉट बेटर देन दैट ऑफ एनाल्जेसिक, ये सर्जरी करने से उतना फायदा नहीं होता, एनाल्जेसिक से जितना फायदा होता है उतना नहीं होता। दूसरा है सर्जिकल प्रोसीजर, लैप्रोस्कोपी यूटेराइन नर्व एबलेशन, मतलब नर्व को कट कर देना है, तो पेमिनेंट डिसमेनोरिया, हैज बीन नॉट फाउंड बेनिफिशियल, उसका भी उतना बेनिफिशियल नहीं रहता। लैप्रोस्कोपिक प्री सैक्रल न्यूरोक्टॉमी इज डन एट टू कट डाउन द सेंसरी पाथवेज वी आर T11, जो T11 T12 रहता है यूट्रस से, उसको ना कट कर देते हैं। इज नॉट हेल्पफुल फॉर एडमिक्सल पेन, T9 T10, एज इट इज कैरिड आउट बाय थोरैसिक ऑटोनॉमिक नर्व्स अलोंग द ओवेरियन नोड्स, एज सच इट रोल इज थ्रू डिस्मेनोरिया इज क्वेश्चनेबल। फिर है डायलेटेशन ऑफ सर्वाइकल कैनाल, इज डन अंडर एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया देने के बाद स्लो डायलिटेशन ऑफ सर्विक्स करते हैं। कभी कभी क्या होता है कि कॉन्स्ट्रिक्शन बहुत ज्यादा होता है सर्विक्स में, उसकी वजह से पेन बहुत होता है, तो हमें डायलेट करना है टू रिलीव पेन बाई डैमेजिंग द सेंसरी नर्व एंडिंग। हमें ना डायलेट करना है, जो सेंसरी नर्व एंडिंग है उसको डैमेज हो जाएगा वो, फिर डायलेट करने से। इट इज नॉट कॉमनली डन, लेट सिक्विल में बी सर्वाइकल इनकम्पिटेंट, मतलब इसका क्या होता है कि कॉम्प्लिकेशन होता है, सिक्विल मतलब परमानेंट डैमेज होना, ऐसे बीमारी होती है कि सर्वाइकल इनकम्पिटेंट, सर्विस जो होता है ना फिर वो नॉर्मल पोजीशन में आ ही नहीं पाता, वो ना डायलेट का डायलेट ही रहता है, तो ऐसा करना गायनेकोलॉजिस्ट अलाउ नहीं करते। ये मतलब ये भी मेथड है लेकिन ये करना अलाउ नहीं करते। फिर सेकेंडरी डिसमेनोरिया, इसमें बहुत सारे, देखिए सेकेंडरी डिसमेनोरिया में सर्वाइकल स्टेनोसिस है, क्रॉनिक पेल्विक इन्फेक्शन है, पेल्विक एंडोमेट्रोसिस, ये बहुत सारे हैं, ये हम कल पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा कल, ठीक है। अब आप लोग केस डिस्कशन करिए, हम लोगों ने डिसमेनोरिया पढ़ लिया, थोड़ा आर्थव दृष्टि पढ़ लिया, बच्चे लोग, हेलो, मेरी आवाज आ रही है? यस सर। आप लोग कुछ केसेस बताइए, कुछ पेशेंट आ रहे हैं तो हम केसेस सुनते हैं, पढ़ते हैं। क्या छुट्टी लेना है, डिस्कशन नहीं करना, हम लोग कल करेंगे। आप लोग जो मैंने पढ़ाया है वो आप पढ़ लीजिए और फिर हम कल मिलते हैं 10 बजे, ठीक है। पेनफुल मेंसेस रहते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, आयुर्वेद की सिंपल सिंपल दवाइयां देते हैं, जैसे महायुग्रज गुगुल देते हैं और ये कुमारी असव देते हैं, अशोका ऋष देते हैं, तो उससे पेन कम हो जाता है। और ये जो है कौन सा कल्प, सुंदरी कल्प करके एक बैद्यनाथ का दवाई आता है, उससे भी बहुत ज्यादा पेन कम हो जाता है, लड़कियों को दिया जाता है। और हेम पुष्पा सिरप का एडवर्टाइज आता है, उसमें जो भी कंटेंट्स है वो जब देते हैं तो मेंसेस रेगुलर हो जाते हैं और पेन कम हो जाता है। तो ये आयुर्वेद में तो सिंपल सिंपल मतलब सेफ मेडिसिन है, एलोपैथी में ये देते हैं कॉम्बी फ्लेम, पेन क्लियर दवाइयाँ देते हैं। और क्या होता है कि प्रेगनेंसी के बाद जो वहाँ पे नर्व एंडिंग रहता है वो डैमेज होता है, एड्रेनर्जिक नर्व एंडिंग डैमेज होता है वजाइना के एरिया में, तो वो पेन अपने आप सबसाइड होता है, आफ्टर प्रेगनेंसी पेन नहीं होता, प्रेगनेंसी के पहले तक पेन हो सकता है। और अगर चिकित्सा करना है तो हम लोग अनुवासन बस्ती दे देते हैं, 2-3 दिन तक अनुवासन बस्ती दे देंगे तो ठीक हो जाता है। ऐसे जो ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता प्राइमरी डिसमेनोरिया, जो सेकेंडरी वाला होता है
वह बहुत ज्यादा वास्ट है, वो आप लोगों को मैं 2-3 बार पढ़ाऊंगा तब समझ आएगा, तब याद होगा। उसमें क्या रहता है, पैथोलॉजिकल कंडीशंस रहती हैं, मतलब तो बहुत सारे डिजीज रहते हैं और उसकी वजह से बहुत पेनफुल मेंसेस होते हैं, जैसे पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज हो गया, फिर फाइब्रॉइड हो गया, सिस्ट हो गया, पीसीओडी, किसी ना किसी कोई ना कोई बीमारी रहती है वहां पे, कुछ पैथोलॉजी रहती है, उसकी वजह से बहुत ज्यादा पेनफुल मेंसेस होता है। उसका हमें पहले समझना है कि पैथोलॉजी क्या है, क्यों हुआ है एलोपैथी के हिसाब से, और उस हिसाब से ट्रीटमेंट डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होता है, वो हम कल पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा। तो सर उसको दिया, बोला था मैंने वो अशोका लेने के लिए, लेकिन उसको कुछ फायदा नहीं हुआ उससे। ठीक ठीक है, उनका उनसे मेरी बात करवा दीजिए तो मैं दवाई चेंज करके बताऊंगा। लेकिन आप ये बताइए कि क्या होता है, मुझे हम सबको सिम्टम बताइए कि क्या होता है, पेन कैसा होता है। सर बस उसको पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है। और सर ये अमाउंट किस अमाउंट में लेनी चाहिए, ये कुमारिया सब और अशोका रिस्ट? ये तो 50 ml तक लेना चाहिए, 50 ml। मेन कुमारी ऐसा, और ये सबसे अच्छा है कि 10 ml रेस्ट लिया जाए, महायोगराज गुगुल दो दो गोली दिन में 3 बार, और 10 ml रेस्ट का अनुपान देना चाहिए, तो बहुत ज्यादा फायदा होगा। और ना पेशेंट को क्या करना है कि साइकोलॉजिकल बहुत सारा सपोर्ट करना है, या जो हेम पुष्पा सिरप आता है, वो जो रवीना टंडन का आता है हेम पुष्पा सिरप, उसमें टेबलेट भी होता है और कोई सिरप भी होता है, वो दो दो चम्मच पी लेंगे तो बहुत ज्यादा फायदा होता है। सर हेलो, हाँ जी जी हेलो बताइए। सर, ये प्रॉब्लम मुझे थी पहले, पर शादी के बाद ये हाँ खत्म हो गई, डिस्मेनोरिया वाली तो क्या प्रॉब्लम। तो होता सर था, क्या इसमें, होता था, तो सर मुझको मेनली बताइए इसमें थोड़ा। क्या, हाँ सर, तो इसमें क्या होता था, जो 2 डेज मेंसेस के 2 डेज होते थे उसमें बहुत ज्यादा पेन होता था, और बैक एक और पेन वो बहुत ज्यादा होता था, और ये सबसाइड होने लगता था 3rd डेज से, मतलब तो धीरे धीरे कम होता था फिर, है ना, पर ये 2 दिन बहुत ज्यादा होता था। और और सर मेंसेस के पहले भी होता था क्या आपको? ना नहीं सर, मेंसेस के पहले नहीं होता था वो सिम्टम, मतलब जब मेंसेस आने वाले होते थे तब होता था, ऐसे नहीं कि मतलब बीच में नहीं होता था और पेन पेन कहाँ होता था, मतलब आप डॉक्टर हैं, बच्चे भी डॉक्टर हैं, तो आप ये बताइए कि कहाँ, सर। लोअर एब्डोमिन में, कहाँ कहाँ, सर लोअर एब्डोमिन में, मेनली लोअर लोअर एब्डोमिन में एब्डोमिन पेन जहाँ होता यूट्रस है वहां होता था, बैक में था। होता था, यस थाइस में हाँ, होता ना ना था। सर, केवल और इफेक्ट क्या होते थे लोअर। बॉडी में, और क्या होते थे इफेक्ट, मतलब खाने सर पीने का, बैकेक फूड होता था में? और एकदम कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होती थी सर उस टाइम पे, 2 डेज तक कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होती थी, मतलब ऑल अच्छा टाइम लगता था कि सिर्फ लेटे रहें बस, और पेन बहुत ज्यादा होता था, मतलब अगर उठ के अगर हम चलने की कोशिश करते थे तो जैसे नहीं पूरा हम स्ट्रेट होके चलते हैं हम लोग नॉर्मल वे में, वैसे नहीं चल पाते थे, झुक के चलते थे ऐसे। और मूड पे क्या इफेक्ट होता था, माइंड पे? अच्छा बहुत एनजाइटी रहता था सर उस टाइम पे। और फिर और क्या होता था, और आप क्या मेडिसिन लेती थी, क्या मेडिकेशन लेती थी? मेडिसिन में सर जब मुझे बहुत ज्यादा पेन होता था तो मैं 10 मूला रिस्ट लेती थी उस टाइम पे, कितना कितना और डोज में, ये बच्चों को बताइए, बच्चे सर भी लोगों को देंगे। यही सर 4 ढक्कन 10 मूला रिस्ट और 4 उसमें 4 चम्मच पानी मिला के, हाँ, और मैं ये M2 टोन सिरप, हाँ M2 टोन हेलो, सिरप बहुत अच्छा है। हाँ और वो भी लेती थी, तो उसके बाद वो धीरे धीरे कम हो जाता था मेरा पेन। और फिर सर जब डिलीवरी हुई मेरी, जब मेरी बेबी हुई, तो उसके बाद मुझे पेन एक भी नहीं होता अब, मतलब कि नॉर्मल वे में हम पहले तो काम भी नहीं कर पाते थे, जैसे जब पेन होता मतलब मेंसेस के टाइम पे हम कुछ काम नहीं कर पाते थे, 3 डेज तो सिर्फ लेटे रहते थे, और फिर उसके बाद धीरे धीरे से मतलब जब डिलीवरी हुई तो उसके बाद हमारा मतलब नॉर्मल वो चलता है, रूटीन चलता है, मतलब जो बुक में लिखा है वो सच में है वैसा। वो सच है सर। यस सर, वो हाँ जो आपने आज पढ़ाया वो सारी चीजें मतलब वो होती है पेशेंट में, अच्छा, तो अभी मेंसेस में कुछ भी पेन नहीं होता, एकदम अब नॉर्मल है। कुछ भी पेन नहीं सर, अब बिल्कुल नॉर्मल है। हाँ तो ये प्राइमरी डिसमेनोरिया हो गया, अभी हम कल सेकेंडरी डिसमेनोरिया पढ़ेंगे पूरा अच्छे से। उन्होंने जस्ट मुझसे पूछा कि उन्होंने पहले इंजेक्शंस लिए थे एक डॉक्टर से कि बच्चे ना हो, जी 3 मंथ्स तक के बेबी नहीं होना चाहिए, उसके लिए उन्होंने इंजेक्शन लिए थे, उसके बाद से जी उनको कंटिन्यू ब्लीडिंग होता है,
डेली ब्लीडिंग कंटिन्यू होती है। ब्लीडिंग होते हैं। अच्छा तो सर उनको क्या देना चाहिए, क्या करना चाहिए? मैंने तो पहले तो वो टाइम पे उनको दिया था जी, हाँ पॉजिटिव भी दिया था। मैं ऐसे दवाई तो बता सकता हूँ, लेकिन मुझे उनका केस समझना होगा, तो मुझे उनसे बात करवा दीजिए, पूरा केस टेकिंग करना होगा। ऐसे में दवाई बताता हूँ तो मेंसेस रोकने के लिए ये है फुलबद रस, प्रद्रांतक लौ, प्रद्रांतक रस, पुष्यानक चूर्ण, अशोका, रेश कुमारी, असव, कुटजा रेश, नाग केसर भी तो उसमें, क्या नाग केसर चूर्ण भी तो यूज होता है? नाग केसर चूर्ण दे सकते हैं, शोणित स्थापन गण दे सकते हैं, लेकिन हमें केस अच्छे से समझना पड़ेगा तब ज्यादा परफेक्ट प्रिस्क्रिप्शन बता सकते हैं हम लोग। सर लेकिन मुझे ये पूछना था, अगर कोई रैंडम पेशेंट ऐसे आता है अपने पास और हम ये मेडिसिन यूज कर रहे हैं, तो सर क्या उसको रिजल्ट मिलेगा? हो सकता है बाद में रिजल्ट मिलेगा, लेकिन रिजल्ट मिलेगा, लेकिन वो कितना दिन तक रिजल्ट मिलेगा? मतलब वो टेम्पररी ये मेडिसिन सब दिया तो पेशेंट का सिम्टम तो कम हो जाएगा, लेकिन वो कंटिन्यू रहना चाहिए, रिकरेंस नहीं होना चाहिए कि दवाई बंद किया तो फिर से आ गया मेंसेस, मेंसेस का प्रॉब्लम फिर से हो गया, ये नहीं होना चाहिए ना। परमानेंट ठीक करना है तो हमें कॉज निकलना पड़ता है पूरा, उसमें क्या पैथोलॉजी हो रही है, क्यों हो रही है, क्या मतलब उसमें एंडोमेट्रियोसिस है, क्या क्या मतलब कॉज क्या है, सोनोग्राफी की रिपोर्ट में क्या है, वो सब देखना। क्योंकि फाइब्रॉइड जब अगर होता है, फाइब्रॉइड में भी बहुत ज्यादा हैवी मेंसेस आते हैं, तो फाइब्रॉइड का पैथोलॉजी है कि नहीं वो देखना पड़ता है। बल्कि यूट्रस रहता है, यूट्रस का जो शेप रहता है वो बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से भी हैवी मेंसेस आते हैं। ये तो सर सोनोग्राफी की रिपोर्ट में, जी सोनोग्राफी की रिपोर्ट में सर दिया था कि प्रेजेंस ऑफ ब्लडी मटेरियल ऐसा कुछ तो सर उधर था। हाँ वो रिपोर्ट आप मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं देख के फिर आपको अच्छे से बताता हूँ। ओके सर, ठीक है सर, मैं पेशेंट से मिलूंगा तो आपको बताता हूँ जी। और पेशेंट है क्या किसी के पास कोई ऐसे गायनिक रिलेटेड? आवाज क्लियर नहीं आ रही है, आवाज क्लियर नहीं आ रही है, किसी और को कुछ बताना है तो बताइए ना। यस सर, जैसे कि सर किसी को फिब्रॉइड और यूट्रस में और उसके बाद रिमूव करवा ले अपनी, तो उसके बाद उसको कोई साइकोलॉजिकल कोई प्रॉब्लम हो सकती है उसको, मतलब ऐसे कि बिल्कुल पर्सनालिटी चेंजेस हो रहे हैं? आप थोड़ा जोर से बोलिए ना, आप क्या पूछ रहे हैं, क्वेश्चन फिर से पूछिए सर। कि अगर किसी को ना यूट्रस में मानो फिब्रॉइड है, उसको बहुत हैवी ब्लीडिंग हो रही है, हाँ, उसको, उसको बोला गया कि आप ऑपरेट करवा लो, उन्होंने ऑपरेट करवाया, तो उसके बाद थोड़ी साइकोलॉजिकल थोड़ी ऐसी प्रॉब्लम होगी उनको, उनके थोड़ा पर्सनालिटी चेंज होगी उनकी बिल्कुल ही, उनको गलत कुछ पता नहीं लग रहा अब, मतलब बिल्कुल ही चेंज हो गए हैं वो, और उन्होंने ना ऐसे कुछ मतलब जो ड्रीम्स उन्होंने देखे ऐसे, तो उनको अब तक मतलब दवाई चल रही है उनकी 20 दिन हो गए, तो उनको अभी तक डिफरेंस नहीं पता चल रहा है कि ड्रीम है या रियलिटी है, वो कंफ्यूज हो रहे हैं बहुत ज्यादा। इसको ना सिज़ोफ्रेनिया बोलते हैं एलोपैथी में, सिज़ोफ्रेनिया। तो आप ना एक काम करिए, ये मेरा लेक्चर होने के बाद मुझे कॉल करिए, मैं आपको मेडिसिन बताता हूँ, मेरा पीएचडी और एमडी इसी पे हुआ है, तो मैं कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन बताता हूँ, वो स्टार्ट करिए, तो वो ना अपने आप वो नॉर्मल हो जाएंगी, आयुर्वेद से पूरा ठीक हो सकता है ये चीज। ओके सर, थैंक यू सर। ये लेक्चर होने के बाद मुझे कॉल करिए, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, ये पेशेंट को आप ही ठीक कर सकती हैं, मैं आपको सारा दवाई बताऊंगा, आप ठीक कर दीजिएगा। ओके सर, और कुछ सर? असली में वो जो हिस्टेरेक्टॉमी जो किया है ना, यूट्रस रिमूव किया है, ये तो करना गलत है, फाइब्रॉइड है, तो एलोपैथी के डॉक्टर्स को आता ही नहीं कि फाइब्रॉइड को कैसे ठीक करना है, पूरा क्या करते हैं शॉर्टकट कि पूरा यूट्रस ही निकाल देते हैं, आयुर्वेद इसको अलाउ नहीं करता, क्योंकि हम लोग स्त्रोतस का वही चीज निकाल दे रहे हैं। एक पेशेंट है हर मंथ में, मैं बताता हूँ आप एक मिनट, क्या होता है यूट्रस अगर हमने निकाल दिया तो यूट्रस ही निकाल दिया तो उसके बॉडी में रहेगा क्या, वो पूरा आशय निकाल दिया तो बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट होते हैं उसके, इसलिए ये ट्रीटमेंट गलत है सर। ये चीज होती है जी, ये एलोपैथी डॉक्टर यही करते हैं सर, क्योंकि अगर फाइब्रॉइड भी हुआ तो यूट्रस ही अलग कर देते हैं वो जी, तो इसीलिए हम ना फाइब्रॉइड के लिए बहुत अच्छा, आयुर्वेद में बहुत सारी दवाइयां हैं जो मेदो पाचक, मांस पाचक, फलग्रीत और कुमारी जो रहता है, घृत कुमारी, उसको अगर गुड़ के साथ खाएंगे तो फाइब्रॉइड ठीक हो सकता है,
फिर कांचना गोगुल, आरोग्य वर्धनी, चंद्र प्रभा वट्टी, फिर प्रव्याद रस वट्टी, ग्रंथि पाचक वट्टी, रौद्र रस, ऐसे बहुत सारी दवाइयां हैं जो 3 महीना अगर खाते हैं तो 100% वो ठीक हो जाता है। एक क्वेश्चन कुछ कुछ आए हैं, मेघना जी का क्वेश्चन है कि सर आफ्टर यूजिंग PSI फॉर 3 to 6 साइकिल इन अनमैरिड गर्ल एंड इफ पेन इज स्टिल देयर प्रेजेंट व्हाट शुड बी डन। तो अगर इफ एलोपैथी से वो ठीक नहीं हो रहे तो आयुर्वेद के पास आइए, वो पेशेंट का केस मेरे को बताइए, मैं आयुर्वेदिक मेडिसिन बताऊंगा, उससे बहुत ज्यादा फायदा हो जाएगा। वो 3-4 महीना लेना है तो वो ठीक हो जाएगा। जब एलोपैथी काम नहीं कर रहा है तो आयुर्वेद लीजिए। गोविंद शरण शुक्ला जी का क्वेश्चन है, एक पेशेंट है हर मंथ में MC आती है बट ब्लीडिंग बराबर बनी रहती है और मेडिसिन में एलोपैथी में इथामेस्टाइल इंजेक्शन और आयुर्वेद का गायनोमैक्स एंड मेडिसिन दिए है बट रिलीफ था बट अब नहीं है। तो आप ना ये केस मुझे बताइए गोविंद जी, मैं इसको अच्छे से आपको बताऊंगा और आप ही मेडिसिन प्रिस्क्राइब करिए और पेशेंट को फायदा हो जाएगा, मेंसेस रेगुलर आने लगेगा और सब ठीक हो जाएगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चन है किसी को? हेलो सर जी, नमस्ते सर। सर मेरी पेशेंट थी जी, 17 साल की थी सर और वेट उसका था 56 kg। तो उसको हैवी ब्लीडिंग होती थी, कभी कभी हैवी ब्लीडिंग होती थी और 2-3 महीने तक कभी कभी स्किप कर जाता था मेंसेज उसका। जी जी जी। तो फिर तो उनका खान पान आपने देखा क्या कि जंक फूड ज्यादा खा रही है, बाहर का खा रही है? यस सर। तो मैंने उसे पूछा तो जंक फूड तो लिया, मैंने इसका हिस्ट्री तो बताई कि जंक फूड ज्यादा लेते हैं, मतलब खाती होती थी ज्यादा और भूख भी बहुत ज्यादा लगती थी। तो मैंने शुरुआत में 15 दिन के लिए त्रिफला गुगलू चलाया था और संजीवनी बट्टी 15 दिन के लिए, तो उससे फायदा हुआ? हाँ सर। उसके बाद फिर 90 डेज के लिए 3 महीने के लिए मैंने कंचनार गुगलू और कल्याण घृत चलाया था तो सबसाइड तो हो गया, क्योंकि यूजी कराया था तो 17 mm का मुझे ओरियन सिस्ट दिखाया था, राइट ओरियन सिस्ट जी। तो उसके बाद तो सबसाइड हो गया, ये मतलब नॉर्मल हो गई रिपोर्ट। लेकिन मैं ये बस जानना चाहता हूँ फिर रियाकर हो सकती है क्या, क्योंकि कई लोगों ने बताया कि रियाकर हो सकती है, ये क्या हो सकती है? फिर से रियाकर हो सकती है, फिर से हो सकता है, ये फिर से हो सकता है ना? खाना पीना उनका जंक फूड जो रहेगा, बाहर का खाना पीना वो नहीं चाहिए, ज्यादा तेल मिर्ची मसाला ये सब नहीं खाना चाहिए उनको। फिर से राइट, खाना पीना पे कंट्रोल करना पड़ेगा, घर का खाना खाना है, ताजा खाना खाना है, वो खाने से फिर नहीं होगा। अगर खाएंगी बाहर का तो फिर से बीमारी होगी। कोई भी बीमारी ऐसे नहीं होती है, भगवान ने हम सबको जो भी दिया है शरीर एकदम अच्छा दिया है, हम लोग उल्टा पुल्टा खाते हैं इसलिए बीमार पड़ते हैं। आप कहाँ पे हैं राकेश कुमार जी, कौन से सिटी में? सर आजमगढ़। आजमगढ़, तो आप क्या सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में? थर्ड ईयर में सर। तो आपने तो कितना अच्छा दवाई दिया अपने पेशेंट को, बहुत अच्छा रिजल्ट आया, बहुत अच्छा सर। ये कई जी, ये रिसर्च पेपर पढ़ रहा था मैं, एक जर्नल था तो उसी में दिखा देखा मैं, तो फिर पेशेंट भी मिल गया 1 महीने बाद, तो मैंने कहा कि चलो देख लेते हैं इसको कितना अच्छा रिजल्ट मिलता है। बहुत अच्छा किया आपने, बहुत अच्छा रिजल्ट है। ऐसे ही आप और भी पेशेंट देखते रहिए, अगर कोई डिफिकल्टी होती है तो मुझे पूछिएगा, मैं आप लोगों को गाइड करूंगा, सब पेशेंट को फायदा होगा। आज आप फ्री होंगे कितने बजे? तो मैं एक पेशेंट के साथ पेशेंट के लिए डिस्कस करना चाहूंगा थोड़ा, तो मुझे 6 से 10 बजे के बीच में शाम को कॉल करिएगा ना, क्योंकि अभी मेरे पेशेंट आएंगे, फिर मुझे दिन में 3 बजे लेक्चर लेना है, फिर 5 बजे लेना है, तो मैं 6 से 10 के बीच में फ्री रहूंगा। ठीक है, थैंक यू सर। और कोई है जिनको बताना है कुछ, डिस्कस करना है? सर 3 बजे आप कौन से सब्जेक्ट का लेक्चर लेते हैं? मैं आयुष दर्पण जो जर्नल है ना, वहाँ पे स्किन डिसऑर्डर्स पे मैं लेक्चर लेता हूँ, तो उसमें 40,000 आयुर्वेदिक डॉक्टर्स आते हैं, आयुष दर्पण, मैं उसका लिंक भेज देता हूँ, ये व्हाट्सएप ग्रुप में मैं भेज देता हूँ, आप लोग सब ज्वाइन हो जाइए। तो आयुर्वेदिक स्किन डिजीजेस पे क्या क्या देना चाहिए ये लोगों को मालूम ही नहीं है, आपके पास कोई रैशेस क्या आ रहे हैं, विटिलिगो क्या आ रहे हैं, एक्जिमा क्या आ रहे हैं, क्या देना है किसी को कुछ मालूम ही नहीं है। और जो मेरा चीज है वो अगर सुनेंगे तो आप लोगों को बहुत फायदा होगा। सीमा जी का क्वेश्चन है, एक मिनट रुकिए, इनका क्वेश्चन पढ़ते हैं। सीमा जी का क्वेश्चन है, सर ए पेशेंट विद प्राइमरी डिस्मेनोरिया विद हैवी पेन एंड हैवी ब्लीडिंग टिल 8 to 9 days ट्वाइस अ मंथ, इट वाज कंटिन्यूड इवन आफ्टर प्रेगनेंसी एंड आफ्टर एज ऑफ 35 ईयर्स शी गॉट मेनोपॉज विदाउट एनी मेनोपॉजल सिम्टम्स।
सीमा जी, ये प्राइमरी डिस्मेनोरिया तो नहीं होगा ना, सेकेंडरी डिस्मेनोरिया होगा। प्राइमरी डिस्मेनोरिया का एज बताएं, वो सेकेंडरी डिस्मेनोरिया होगा और उसमें कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट होगा, मतलब कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन होगा, या तो मेडिसिन का साइड इफेक्ट होगा या फिर कोई पैथोलॉजी होगा। ये केस हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, आप मुझे 6 बजे के बाद कॉल करिएगा तो फिर मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। हर्षिता जी का क्वेश्चन है, पेशेंट इज 38 ईयर्स, इज रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड स्पॉटिंग रिमेंस होल मंथ, ब्लीडिंग विद क्लॉट, माइल्ड पेन इन लोअर एब्डोमेन। तो हर्षिता जी, इनका ना आपको केस टेकिंग करना पड़ेगा, मीन्स वो बहुत ज्यादा स्पाइसी ऑयली ऐसा खाती हैं क्या, या फिर उनको मतलब उनका खाना पीना जो है ना वो रक्त और पित्त इसको विशिएट कर रहे हैं, मतलब उसको खराब कर रहे हैं, उसकी वजह से इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल आ रहे हैं। तो हमें क्या करना है, पहले खाना पीना अच्छा करना है, घी में खाना करना है, और ना कुछ कुछ मेडिसिन आता है जैसे फलग्रीत आता है, कश्मीरी घृत आता है, और ऐसी दवाइयां जब देंगी आप मुझे ये केस बताइए शाम को आफ्टर 6 to 10। तो मैं ये केस का आप ठीक करेंगी, आई विल गाइड यू, और फिर ना ये पेशेंट 100% ठीक हो सकते हैं। ओके सर, थैंक यू। हेलो सर जी, सर ये जो ये कॉन्ट्रासेप्शन के लिए आयुर्वेद में क्या यूज होता है? जैसे कॉन्ट्रासेप्शन के लिए बहुत सारा आयुर्वेद में है ना, मुझे अभी देख के मैं बताऊंगा आपको। ओके सर, मुझे अभी ध्यान में नहीं आ रहा है, मैं आपको कॉन्ट्रासेप्शन का चैप्टर पढ़ाऊंगा तो मैं बताता हूँ। आयुर्वेद में है कॉन्ट्रासेप्शन के लिए बहुत सारी, जैसे नीम का है, नीम का कुछ पाउडर आता है, वह वजाइना के नीम तेल जो रहता है या करंज तेल आता है, वह अगर वहां पे वजाइना के थ्रू लगा उधर लगा दें या पेनिस के ऊपर लगा दें और फिर इंटरकोर्स करें तो वो स्पर्मिसाइडल रहता है। तो वो और बहुत सारे हैं, मुझे अभी ध्यान में नहीं आ रहा है, वो ग्रुप ऑफ मेडिसिन है मेरे सर के नोट्स में, मुझे अभी ध्यान में नहीं आ रहा, मैं बताऊंगा। ठीक है सर, जैसे सर ये पेशेंट रहते हैं तो कॉपर टी से उनको वो होता है, मतलब दिक्कत साइड इफेक्ट होते हैं, तो हाँ, उसकी वजह से पूछ रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा, इंटरनल मेडिसिन भी है, टेबलेट्स भी है आयुर्वेद में, और ये भी है, मैं अभी मुझे ध्यान में नहीं आ रहा क्योंकि इतने सारे मैंने गायनेक 90 कब पढ़ा था, 1999 में पढ़ा था, और मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, अब प्रैक्टिस में तो हमारे पास कॉन्ट्रासेप्टिव के पेशेंट नहीं आते हैं, तो इसलिए मुझे याद नहीं आ रहा, देख के फिर बताऊंगा आपको। और पूछिए, कोई क्वेश्चन पूछना है कि बंद करें लेक्चर, बंद करें? ठीक है, कल हम 10 बजे मिलते हैं, और जिसको कोई भी क्वेरीज है, कुछ पेशेंट के बारे में डिस्कस करना है, तो 6 से 10 बजे के बीच में मुझे मुझे कॉल